رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله العلي المتعال المنزه عن الشركاء والامثال والصلاة والسلام على حبيبه المصطفى الهادي من الضلال وعلى آله وأصحابه بالغدو والآصال أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاعلم أنه لا إله إلا الله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقاسم يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث الأممي رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم توحید و رسالت کی خاطر ہر باطل سے ٹکرائیں گے توحید و رسالت کی خاطر ہر باطل سے ٹکرائیں گے ہم فکر مدینہ کا پرچم ہر چوٹی پہ لہرائیں گے توحید و رسالت کی خاطر ہر باطل سے ٹکرائیں گے ہم فکر مدینہ کا پرچم ہر چوٹی پہ لہرائیں گے معبود فقط ہے ایک خدا مسجود فقط ہے ایک خدا معبود فقط ہے ایک خدا مسجود فقط ہے ایک خدا ہم اللہ کی صداؤں سے سینوں کو پھر گرمائیں گے معبود فقط ہے ایک خدا مسجود فقط ہے ایک خدا ہم اللہ کی صداؤں سے سینوں کو پھر گرمائیں گے کیوں شرک کے فتوے لگتے ہیں توحید کے ان متوالوں پر کیوں شرک کے فتوے لگتے ہیں توحید کے ان متوالوں پر ہم ان کج فکر خطیبوں کو راز توحید سکھائیں گے کیوں شرک کے فتوے لگتے ہیں توحید کے ان متوالوں پر ہم ان کج فکر خطیبوں کو راز توحید سکھائیں گے وہ دیپ جو بجھ گئے فتنوں کی تندو تاریک ہواؤں سے وہ دیپ جو بجھ گئے فتنوں کی تندو تاریک ہواؤں سے تیبہ کی دیا سلائی سے ہم پھر وہ دیپ جلائیں گے وہ دیپ جو بجھ گئے فتنوں کی تندو تاریک ہواؤں سے تیبہ کی دیا سلائی سے ہم پھر وہ دیپ جلائیں گے تعظیم نبی کا سنتے ہی جنہیں سوزش سی ہو جاتی ہے تعظیم نبی کا سنتے ہی جنہیں سوزش سی ہو جاتی ہے شوق توحید کے شربت سے ہم ان کا روگ مٹائیں گے تعظیم نبی کا سنتے ہی جنہیں سوزش سی ہو جاتی ہے شوق توحید کے شربت سے ہم ان کا روگ مٹائیں گے جو پر انوار مزاروں پہ ظلمات کا دھندا کرتے ہیں جو پر انوار مزاروں پہ ظلمات کا دھندا کرتے ہیں ہم ان بے خبر ملنگوں کو جام عرفان پلائیں گے جو پر انوار مزاروں پہ ظلمات کا دھندا کرتے ہیں ہم ان بے خبر ملنگوں کو جام عرفان پلائیں گے
जुल्मत के दाग मिटाने को कुरान की किरणें काफी हैं। जुल्मत के दाग मिटाने को कुरान की किरणें काफी हैं। हम मगरब के हर कारों को ना पूछेंगे ना बुलाएंगे। ये भूल है तेरी वाशिंगटन के दुनिया पे तू राज करे। ये भूल है तेरी वाशिंगटन के दुनिया पे तू राज करे। रहमान के बंदे हर बस्ती पे मदनी रंग चढ़ाएंगे। ये भूल है तेरी वाशिंगटन, ये भूल है तेरी वाशिंगटन के दुनिया पे तू राज करे। रहमान के बंदे हर बस्ती पे मदनी रंग चढ़ाएंगे। ये सूरज जो चढ़ाया है दाता दरबार के जलवों से, ये सूरज जो चढ़ आया है दाता दरबार की बस्ती से, अब नगर नगर में किरणों का एक दस्तरखान सजाएंगे। ये सूरज जो चढ़ आया है दाता दरबार के जलवों से, अब नगर नगर में किरणों का एक दस्तरखान बिछाएंगे। मैं कहता हूं बदखाहों से उठ जाओ मेरी राहों से, मैं कहता हूं बदखाहों से उठ जाओ मेरी राहों से। मकरूज है मेरी जान भी, हम खुद ही कर्ज चुकाएंगे। मैं कहता हूं बदखाहों से उठ जाओ मेरी राहों से, मकरूज है मेरी जान भी, हम खुद ही कर्ज चुकाएंगे। मैं रब की आस पे कहता हूं सरकारे मदीना के सदके, मैं रब की आस पे कहता हूं सरकारे मदीना के सदके। वो दिन भी आएगा आसिफ हम दुनिया पे छा जाएंगे। अल्लाह तबारक व तआला जल्ला जलालुहु व अम्मा नवालुहु व तम्मा बुरहानुहु व आज़मा शानुहु व जल्ला ज़िक्रुहु व अज़्ज़ा इस्मु की हम्दो सना। और हजूर सरवरे कायनात मफ़खरे मौजूदात ज़ीनते बज़्मे कायनात दस्तगीरे जहां गम गुसारे ज़मां सैयदे सरवरां हामिये बेकसां क़ायदुल मुरसलीन ख़ातमुन नबियीन अहमद मुजतबा जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वाशहाबी वबारक वसल्लम के दरबार गोहर बार में हदिया दुरूद व सलाम अर्ज करने के बाद मुअज़्ज़ज़ व मुहतशम उलमाए किराम वारिसान मिंबर व मेहराब अरबाब फिक्र व दानिश रब्बे ज़ुल जलाल के फजल और तौफीक से आज इदारा सिरात मुस्तकीम पाकिस्तान के ज़ेर तमाम मखदूम उमम सैयद हुजवेर हजरत सैयदना दाता गंज बख्श अजवेरी रहमहुल्लाह ताला की दहलीज पर अजीमुश्शान अकीदा तौहीद सेमिनार का इनेकाद किया जा रहा है। मैं देख रहा हूं आज का ये इज्तिमा कितना नूरानी है और कितना रूहानी है। इस इज्तिमा में अगर स्टेज की तरफ आपकी निगाह उठे तो फिर भी बड़ा सुरूर आएगा, और अगर सामने लिखे हुए अस्माए गिरामी की तरफ निगाह पड़े तो फिर भी बड़ा सुरूर आएगा। आज इस इज्तिमा में ख्वाजा ख्वाजगान और आफ्ताब नक्शबंदियत हजरत किबला पीर सैयद मोहम्मद नूरुल हसन शाह साहेब बुखारी रहमहुल्लाह ताला आस्ताना आलिया हजरत कैलमवाला शरीफ के नबीराय मोहतरम आलमी मुबल्लिग़ इस्लाम पीर तरीकत परवरदा आगोश वलायत हजरत पीर सैयद मोहम्मद अजमत अली शाह साहिब बुखारी अलमारूफ चंद जी सरकार जो अभी स्टेज पे रौनक अफरोज हुए हैं, पीर तरीकत राहबर शरीयत मोहसिन आले सुन्नत हजरत किबला ख्वाजा फकीर मोहम्मद बारवी साहिब जीद मजदू आस्ताना आलिया पीर बारू शरीफ खुशबू रूमी पीर तरीकत हजरत किबला
पीर मोहम्मद सरदार अहमद आलम साहिब कादरी आस्तान आलिया खरेपड़ शरीफ जिगर गोशाए हजरत सुल्तान बाहू हजरत किबला पीर मोहम्मद नदीम सुल्तान साहिब कादरी सरवरी सजादा नशीन आस्तान आलिया हजरत पीर बाहू शरीफ पीर तरीकत आलम शरीयत हजरत पीर सैयद मोहम्मद जियाउल इस्लाम शाह साहिब गीलानी आस्तान आलिया चिश्तिया नारोवाली शरीफ पीर तरीकत हजरत साहबजादा काजी मोहम्मद महमूद अहमद कादरी साहिब जी दवजदू सजादा नशीन आस्तान आलिया आवान शरीफ दीगर नहायत ही जिरुल कदर मशाइखे किराम और साथ साथ शुजूखुल हदीस हजरत अल्लामा मौलाना शेखुल हदीस हाफिज मोहम्मद अब्दुस्सत्तार सईदी साहिब जीद मजदू शेखुल हदीस हजरत मौलाना काजी मोहम्मद अब्दुर्रहमान जलाली साहिब जीद मजदू शेखुल हदीस हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती मोहम्मद जहूर अहमद जलाली साहिब जीद मजदू शेखुल हदीस हजरत अल्लामा मौलाना गुलाम हैदर खादिमी साहिब जीद मजदू शेखुल हदीस हजरत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद अशरफ जलाली साहिब जीद मजदू किबार उलमाए किराम वारिसान मिंबर व मेहराब अरबाब फिक्र दानिश मुअज्जज़ व मोहतशम सामीन हजरात अल्लाह का करोड़ों बार शुक्र है कि आज ये इज्तिमा जिसमें हमारे रूहानी सलासिल के सुम्बलो रेहान भी मौजूद हैं और हमारी दीनी दरसगाहों के नजूमो कवाकिब भी मौजूद हैं और हर तरफ मजमा में आशिकाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और बंदगाने खुदा का एक पुरवकार मंजर नजर आ रहा है। सबका ये नूर भरा नज़ारा जिसमें इंजीनियर भी हैं, वकला भी हैं, सकालर हैं, दानिश्वर हैं, तालिब इल्म हैं, वकला हैं और दीगर शोबाजात से तल्लुक रखने वाले हमारे अजीम भाई मौजूद हैं। इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे कि जिस मौजू को आज हम शुरू कर रहे हैं अकीदा तौहीद सेमिनार की जो दूसरी किस्त है, हम अपने मुअय्यन वक्त में इसको अल्लाह के फजल से मुकम्मल करने की कोशिश करेंगे। मोहतरम सामिन हजरात, आपने गुज़श्ता साल अकीदा तौहीद सेमिनार में गुफ्तगू समात की थी, आज भी उसी अहम अकीदा से मुतालिक गुफ्तगू का आगाज किया जा रहा है। मुझे इस बात पर रब का बहुत ज्यादा शुक्र अदा करना है कि इस मकसद में गोलियों का भी सामना करना पड़ा और गालियों का भी सामना करना पड़ा, मगर मैं समझता हूं हाफिजुल हदीस शेखुल मुहद्दिसीन हजरत पीर सैयद मोहम्मद जलालुद्दीन शाह साहिब रहमहुल्लाह ताला नक्शबंदी कादिरी बानी मरकजी जामिया मोहम्मदिया नूरिया रिजविया भिक्की शरीफ की निगाह का फैज है कि जज्बों को किसी तरह की शिकस्त का सोचना भी नहीं पड़ा और अल्लाह ने हर कदम पर आगे बढ़ने की तौफीक अता फरमाई। समझ नहीं आ रही लोगों को क्या है, हम रिसालत बयान करें फिर भी मर जाते हैं, हम तौहीद का नाम लें फिर भी उनसे बर्दाश्त नहीं होता। आखिर जब तक सांस है हमने भी अपने हिस्से का काम तो जरूर करना है। इस वास्ते मैं आपसे भी कहूंगा कि रास्ते की सख्तियों को हरगिज किसी लिहाज से भी पेशे नजर न रखें और ना ही उनसे रंजीदा हों। हमने अपनी जानों का सौदा दरबारे मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में किया हुआ है, ना बचा बचा के तू रखी से तेरा आईना है वो आईना, जो शकस्ता हो तो अजीज तर है निगाह आईना साज में।
मोहतशम सामी हजरात, मैंने कुरान मजीद बुरहान रशीद की जो आया करीमा तिलावत की है। रब जुल जलाल फरमाता है फालम नहू ला इलाह इल्लल्लाह, जान लो वो रब ही माबूद है और उसके सिवा कोई माबूद नहीं है। ला इलाह इल्लल्लाह का विर्द हमारी रूहों में है। ला इलाह इल्लल्लाह की तजल्ली हमारी हर सांस में है और ला इलाह इल्लल्लाह की कैफियत हमें हमारी माओ के दूध में मुयस्सर आई हैं। इस वास्ते हम कभी भी इससे दस्तबरदार नहीं हो सकते। भला कैसे इससे हम पीछे हट जाएं? मेरे महबूब अलैहिस्सलाम का वो फरमान जहन में रखो जिस वक्त हजरत मूसा अलैहिस्सलाम रब से हम कलाम थे। शरह सुन्ना में तीसरी जिल्द में हदीस शरीफ मौजूद है, नसाई शरीफ में भी है, तिरमिजी में है, नसाई की अमलुल यौम वल लैला में है। हजरत अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह तआला उसकी रवायत करते हैं, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने रब से यह कहा था अल्लिमनी शैअन अज़कुरुका बिही व अदउका बिही, ए अल्लाह मुझे किसी ऐसे वजीफे की तालीम दे दे मैं मोहब्बत में पढ़ा करूं और तेरी याद में मेरे लम्हात गुजरते रहें, मैं तेरा जिक्र करूं, तेरी याद में मेरे लम्हात गुजर जाएं। रब्बे जुल जलाल ने फरमाया या मूसा कुल ला इलाहा इल्लल्लाह, मूसा मेरा विर्द करने के लिए, मेरी याद से दिल बहलाने के लिए, मेरे जिक्र के लिए ये हसीन वजीफा है कि तुम ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा करो। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने आगे से दरख्वास्त की या रब कुल्लु इबादी का यकूल हाजा, ये वजीफा तो हर बंदे को ही आता, तेरा हर बंदा ये वजीफा करता, तेरा हर बंदा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ रहा है, मैंने जो कहा था इन्नमा उरीदु शैअन तखुस्सुनी बिही, मैंने तो कहा था कोई खास वजीफा मुझे बताया जा, ला इलाहा इल्लल्लाह आला वजीफा तो हर मोमिन हर तेरा बंदा ये पढ़ रहा है, मैं तेरा कलीम हूं, मैं तुझसे खास वजीफे के लिए दरखास्त कर रहा था। तो रब्बे जुल जलाल ने फरमाया या मूसा लौ अन्न समावाति सब व आमिरहुन गैरी वल अर्दीन सब व देना फी किफा वला इलाहा इल्लल्लाह फी किफा लमालत बिहिन ला इलाहा इल्लल्लाह, पर याद रखो मेरे कलीम मैंने जो वजीफा तुम्हें बताया ये ला इलाहा इल्लल्लाह वाला विर्द और ला इलाहा इल्लल्लाह वाला जो वजीफा है ये कितना बड़ा वजीफा है। फरमा अगर सात आसमान और जो कुछ सात आसमानों में मौजूद है मेरे सिवा उसको तराजू के एक पलड़े में रख दिया जाए और सात जमीनों को उसी पलड़े में रख दिया जाए और दूसरे पलड़े में ला इलाहा इल्लल्लाह को रखा जाए, फरमा ला इलाहा इल्लल्लाह सब पे भारी हो जाएगा। इतना इसके अंदर रब्बे जुल जलाल ने बरकात का सिलसिला रखा है और इसके अंदर रब्बे जुल जलाल ने इसके जरिए से लोगों के लिए बरकतों का एहतमाम फरमाया है। लिहाजा अकीदा तौहीद सेमिनार जो ला इलाहा इल्लल्लाह की जर्ब की गर्मी के हुसूल के लिए है और कायनात के अंधेरों को देश निकाला देने के लिए इस सेमिनार को मुनक्किद किया जा रहा है, हम ये बताना चाहते हैं अगर आज मामूलात के लिहाज से भी देखोगे कि वो कौन सी जमात है, वो कौन सा सिलसिला है, वो कौन सा तबका है जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के इस वजीफे को अपनाए हुए है और सैयदुल मुरसलीन हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस वजीफे को हिरसे जान बनाए हुए है, तो दीगर तमाम जमातों से हटकर अगर तुम्हें कहीं इसकी चमक इसका सुरूर और इसकी लज्जत नजर आएगी तो उस जमात को अहले सुन्नत व जमात कहा जाता है। ये हमारे सलासिल के औलिया जो तुम्हारे सामने बैठे हैं,
ये नक्शबंदी पेशवा, ये चिश्ती रहनुमा, ये हमारे कादरी, हमारे सरों के ताज, ये मुख्तलिफ सलासिल के हमारे ये रहबर जो हमारे सामने हमारे कर्म फरमा बैठे हैं, इन्होंने लोगों को उस तरीके पे लगाया है जो तरीका रब्बे जुल जलाल ने सदियों से अजीम लोगों के लिए मुंतखब किया था। लिहाजा हमारा तौहीद बयान करना और तौहीद के सबक देना ये कोई नया काम नहीं है। सुफा से लेकर आज तक हर दौर में इसी मसलक के पेशवाओं ने तौहीद का सबक लोगों को दिया है। मैं इस सिलसिला में आप हजरात को गुज़श्ता मौजू के साथ अपनी बात मुंसलिक करते हुए यह बताना चाहता हूं, इस उम्मत के लिए रब्बे ज़ुल जलाल की तरफ से जो फजीलतें हैं उन फजीलतों में से एक बड़ी और अहम और पहली फजीलत यह है कि यह उम्मत उम्मत तौहीद है। इसकी दलील इनके पास कुरान है, इसकी दलील रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खातमुन नबीयीन होना है। अगर शिर्क जैसे पहले उम्मतों में आता रहा इस उम्मत में भी आना होता तो फिर कभी भी नबूवत का दरवाजा बंद ना किया जाता। बल्कि अगर गौर किया जाए तो यह कहना पड़ेगा कि जिस उम्मत ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जलवागरी के बाद किसी नबी की नबूवत नहीं चलने दी और शिर्क फिर नबूवत को बर्दाश्त नहीं किया, और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जिसने भी दावा किया है उसका डट के मुकाबला किया है, जो उम्मत सरकार की खत्म नबूवत की वजह से आपके बाद शिर्क फिर नबूवत बर्दाश्त नहीं कर सकी, वो शिर्क फिर उलूहियत कैसे बर्दाश्त कर सकती है। ये उम्मत की शान है, ये खत्म नबूवत का मजमून, ये खत्म नबूवत का झंडा जो हमारे हाथ में है ये इस बात की दलील है ये उम्मत शिर्क से महफूज है। अगर थोक के हिसाब से शिर्क इस उम्मत में आना होता तो फिर नबूवत का दरवाजा बंद ना होता, फिर मजीद नबी भेजकर शिर्क के दरवाजे बंद किए जाते। रब्बे ज़ुल जलाल ने मेरे नबी अलैहिस्सलाम को खातमुन नबीयीन बताकर यह ऐलान कर दिया कि उम्मत खातमुल उमम आ गई है, जो ज़हीन भी चोटी की है, अमीन भी चोटी की है, उलूहियत भी जानती है, रिसालत भी जानती है। आज जो ये कहे कि इस उम्मत के बिलादे इस्लामिया शिर्क से भर गए हैं वो इस उम्मत की शान पर एतराज कर रहा है, वो नबी अलैहिस्सलाम की खत्म नबूवत की हकीकत को तस्लीम नहीं कर रहा। मेरे महबूब अलैहिस्सलाम का खातमुन नबीयीन होना, इस उम्मत का आखिरी उम्मत होना और फिर कुरान का आज तक असली हालत में महफूज रहना, ये इस बात की दलील है कि सारी उम्मतों के मुकाबले में रब ने इस उम्मत को अकीदा तौहीद की बड़ी शान अता फरमाई है। अगर अकायद में गड़बड़ करती होती तो माजल्ला 14 सदियां गुजर गई हैं, जिन्होंने शिर्क किया उन्होंने आयतें बेची, जिन्होंने शिर्क किया उन्होंने अपनी किताबें बदली। इस कुरान का आज तक महफूज रहना यह इस बात का कतई सबूत है कि ये उम्मत अल्लाह के फजल से शिर्क से महफूज है। ये बात ज़हन में रखिए, सैयद आलम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सही बुखारी शरीफ में मौजूद है, हदीस नंबर 4085, मुस्लिम शरीफ में हदीस नंबर 2296, जिसमें फरमाया था व इन्नी वल्लाही मा अखाफु अलैकुम अन तुशरिकू बादी, रब खुदा की कसम मुझे तुम पर मेरे बाद मुशरिक होने का कोई खतरा नहीं है। वलाकिनी अखाफु अलैकुम अन तनाफसू फीहा, हां दुनिया के खजानों में डूब जाने का खतरा है, दुनिया आ जाएगी मगर तौहीद का अकीदा नहीं जाएगा, शिर्क कभी नहीं होगा, तौहीद का अकीदा मौजूद रहेगा और बरकतें मौजूद रहेंगी। हां हमला आवर होगी तो दुनिया होगी, हमला आवर होगी तो ख्वाहिश होगी और हमला आवर होगी तो रियाकारी होगी। पर जहां तक अकीदा तौहीद का ताल्लुक है अल्लाह मेरी उम्मत को इसका हमेशा अमीन बनाए रखेगा। इस सिलसिला में कुरान मजीद बुरहान रशीद के फैसले के मुताबिक चंद बातें आपके सामने मैं रखना चाहता हूं, क्योंकि कुछ लोगों को उनका सारा धंधा तौहीद पे शिर्क पे चलता है कि चूंकि शिर्क आ गया है लिहाजा हमारी जरूरत है, शिर्क आ गया है हुकूमत हमें दे दो, शिर्क आ गया है तो हम शिर्क से लोगों को बचा के उम्मत की हिफाजत करेंगे, हमारी खिदमात की जरूरत है। तो मैं
ये हवाला जात आपके सामने इसलिए पेश कर रहा हूं और सनद के साथ और आखिरी सांस तक हर सनद की सेहत पर गवाही दूंगा। और ये सबसे पहले ये बात साबित करना चाहता हूं कि ये शिर्क जो बुतों की परस्तश वाला है या शिर्क जो शिर्क जली है, ये इस उम्मत का मसला ही नहीं है। इस उम्मत के खतरात और हैं जो हमारे नबी अलैहिस्सलाम ने खुद अपनी जुबान से बयान फरमाए हैं। बुखारी शरीफ में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह फरमान जो 4981 नंबर हदीस शरीफ है, उसमें हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जमानत दी थी दीन की बका के लिहाज से, और वो जमानत भी अल्लाह के फजल से आज हमारे पास मौजूद है। फरमाया था, मा मिनल अंबियाए नबीयुन इल्ला ओतिया मा मिस्लुहु आमन अलैहिल बशर। फरमाया हर मोमिन को, हर नबी को रब्बे सुल जलाल ऐसा मौजदा देता है कि जिस मौजदे की बुनियाद पर वो नबी लोगों के सामने अपने कमाल को जहर करता है और जिसको देखते ही उसका बशरियत कलमा पड़ जाती है। पर मुझे भी मेरे रब ने वो मौजदा अता किया है। कौन सा मौजदा है? फरमा इन्नमा कान अल्लज़ी उतीतु वहयन औहल्लाहु इलैया। मेरा मौजदा वो कुरान है जो कुरान मुझे रब्बे ज़ुल जलाल ने अता फरमाया है। एक होते हैं हिस्सी मौजदे, दूसरे होते हैं अकली मौजदे। हिस्सी मौजदा जब तक हिस्से के सामने है मौजदा, जब चला जाए फिर खबर रह जाती। हजरत मूसा अलैहि सलाम का असा वो मौजदा था, लेकिन जब तक इसके सामने था मौजदा था, इससे हट गया खबर बाकी रह गई। लेकिन कुरान मजीद अकली मौजदा है, कल भी मौजदा था आज भी मौजदा है। पहले मौजदे हिस्सी दिए गए, हमारे नबी अलैहिस्सलाम के हिस्सी मौजदे तो हजारों हैं। तेरे तो बस ऐबे तनाही से हैं बरी, हैरान हूं मेरे शाह क्या क्या कहूं तुझे। जो सबसे बड़ा मौजदा रब्बे जुल जलाल ने हमारे नबी अलैहिस्सलाम को अता फरमाया है, वो मौजदा हिस्सी नहीं, वो मौजदा अकली है। जिनकी नबूवत ऐसी थी कि फिर नया नबी आना था, वहां मौजदे हिस्सी दिए, और जिन्हें खत्म नबूवत का ताज पहनाया है उन्हें मौजदा भी हमेशा का अता फरमाया है। इसको बयान करके हमारे महबूब अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया, अर्जू अन अकून अक्सर हूं ताबिया। जब मेरा मौजदा हमेशा का है तो हर दौर में मेरी उम्मत बढ़ती रहेगी, हर दौर में उम्मत बढ़ती रहेगी। जब तक कुरान रहेगा उम्मत बढ़ती रहेगी, जब तक कुरान रहेगा तौहीद मौजूद रहेगी, अकीदा तौहीद फैलता रहेगा। लिहाजा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमा के अर्जू अन अकून अक्सर हूं ताबिया ये वाजे कर दिया कि मैं आखिरी नबी हूं, और मैंने जो अंदाजे तबलीग लोगों को दिया है और मैंने जो अकीदा तौहीद लोगों को सिखाया है, वो अकीदा आगे कुरान की शक्ल में हमेशा तक मौजूद रहेगा। नतीजा ये निकलेगा, शिर्क नहीं आएगा, अल्लाह मेरी उम्मत सारे नबियों की उम्मतों से बड़ी बना देगा। अर्जू अन अकून अक्सर हूं ताबिया। अब इस बात से यकीनन आपके जहन में ये बात पक्की हो चुकी होगी कि शिर्क इस उम्मत में इस तरह नहीं हो सकता, शिर्क के जली कि मुल्कों के मुल्क मुशरिक हो जाए, शहरों के शहर मुशरिक हो जाए, देहातों के देहात मुशरिक हो जाए। इक्का दुक्का वाकया वो तो लोग झूठी नबूवत का भी दावा भी करते रहे, ऐसा तो होता रहा, मगर ये कि इस अंदाज में शिर्क आ जाए ऐसा हरगिज नहीं हो सकता। लेकिन एक कंपनी को इतना शिर्क नजर आता है, इतना शिर्क नजर आता है, ये मेरे पास तोहफतुल मुस्लिम किताब मौजूद है जो अब्दुल अजीज बिन बास और मोहम्मद बिन साले उसैमीन उनके दो बड़े लीडरों की किताब, इसके अंदर ये सफा नंबर 30 पे लिखा है, कद काम खातमुल अंबिया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेजाले का अकमला क्यामिन फी मक्का वल मदीना। कि अगरचे तौहीद का अकीदा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ा बयान किया, लेकिन रिजल्ट क्या निकला? कहते हैं मा हाजा फकद मोलियाति दुनिया मिन हाजा शिर्क माजल्ला। कहते हैं मा हाजा फकद मोलियाति दुनिया मिन हाजा शिर्क, ये शिर्क जो बुत परस्ती वाला है, कहते हैं इस शिर्क से दुनिया फिर भी भरी हुई है। कितना बड़ा जुर्म है हमारे नबी अलैहिस्सलाम के कार्य नबूवत को डिग्रेड करने के लिए, इस उम्मत की शान को दागदार करने के लिए
कुरान के फैज का इंकार करने के लिए ऐसी बातें की जा रही है। मौलिया की दुनिया बिस्तर शिर्क से दुनिया भर गई, दुनिया में तो काबा भी है, दुनिया में तो मक्का शरीफ भी है, मदीना शरीफ भी है। अगर दुनिया शिर्क से भर गई है तो क्या मतलब बना मेरे नबी अलैहि सलाम की उस हदीस का, फरमाया फिल जन्नत मियातुन इशरून सफा, जन्नत में कुल 120 सफे हैं, समानून मिन्हा मिन उम्मती, उनमें से 80 तो मेरे गुलामों की है। अगर दुनिया शिर्क से भरी हुई है तो 80 सफे कौन पूरी करेगा? हर सफ के अंदर करोड़ों इंसान, अरबों इंसान मौजूद होंगे। ये एक कंपनी को शिर्क फोबिया हो गया, इतना शिर्क नजर आ रहा है इस अंदाज में कि ये लफ्ज बोल दिए और फिर यहां ही इक्तफा नहीं किया। इसमें ये लफ्ज भी उन्होंने अपनी तरफ से हकीकत तौहीद किताब के अंदर लिखे, जिससे वाजे तौर पर पता चलता है कि आज के जो हिंदू सिख बुत परस्त यहूदी ईसाई उनको तो उन्होंने बिल्कुल खुली छुट्टी दे दी है और सारी तवज्जो मुसलमानों की तरफ कर ली है कि इनको मुशरिक करार देना है। और फिर माजल्ला ऐसे ऐसे लफ्ज इस्तेमाल किए गए इन मुसलमानों के लिए कि रूह कांप उठती है। ये अल मजमुआतुल मुफीदा मेरे हाथ में मौजूद है, इस किताब को अब्दुर्रहमान बिन अब्दुल अजीज कब्बा ने मुरतब किया है। इसके अंदर ये लिखा गया है कि ये हमारा जो हमारा अकीदा लिखकर कि ये या रसूल अल्लाह कहने वाले, ये वलियों को निदा करने वाले, ये तवस्सुल का अकीदा रखने वाले, ये तबर्रुकात को मानने वाले, ये कौन लोग हैं? माशाल्लाह 41 सफे पर लिखा गया, इन मुशरिकी जमाने ना अगलाजो शिरकम मिनल अव्वलीन, कि हमारे जमाने के मुशरिक पहले मुशरिकों से डबल शिरक करने वाले हैं। माशाल्लाह अबू जहल के कुफर शिरक को सिंगल शिरक कहा, उतबा के शिरक को सिंगल शिरक कहा, शैबा के शिरक को सिंगल शिरक कहा। ए ईमान वालो, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहने वालों को माजला डबल मुशरिक कहा। हमारी मजबूरी है, हम किसी पे हमला क्या करें, हम मजलूम हैं भाई। शिरक से बड़ा जुर्म कोई नहीं और किसी को मुशरिक कहने से बड़ी कोई गाली नहीं। तौहीद के मतवालों पर जो पूरी दुनिया में मौजूद है और गालिब अक्सरियत है जमाने की, उन लोगों के बारे में ये लफ्ज लिखे जा रहे हैं, मुशरिकी जमाने ना। अब ये जमाने ना की कैद से सारी तवज्जो तो कर ली अहले सुन्नत की तरफ, तो वो बॉर्डर पार हिंदू तो आजाद हो गए कि एक तरफ है पहले मुशरिक, दूसरी तरफ है ये मुशरिक, दरमियान में वो मुशरिक, उनको कोई तू पूछ नहीं रहा। सच फरमाया था मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने, जो सही बुखारी शरीफ में हदीस शरीफ मौजूद है, फरमाया था यक्तुलून अहलल इस्लाम व यदउन अहलल औसान, बुत परस्तों को तो छोड़ देंगे और मोमिनों के पीछे लग जाएंगे। बुत परस्तों को छोड़ेंगे, ईमान वालों के पीछे लग जाएंगे। ये क्या अजीम जुमला था मेरे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम का, जिसमें आपने इस हकीकत को वाजे किया। बुखारी शरीफ 3343 नंबर हदीस शरीफ है, जिसमें फरमाया अहले औसान को कुछ नहीं कहेंगे, मुसलमानों के पीछे पड़ जाएंगे। ये 10-11 मकामात पर हदीस सही बुखारी शरीफ में मौजूद है। देख लो आज लाखों की तादाद में जो लिटरेचर छप रहा है उसके अंदर क्या है, उसके अंदर हिंदुओं को कुछ नहीं कहा जा रहा, उसके अंदर ईमान वालों को कोसा जा रहा है, ईमान वालों पे तनकीद की जा रही है, ईमान वालों पे हमले किए जा रहे हैं। और फिर देखो कितनी हमदर्दी है उनको अबू जाल से, कहते वो छोटा मुशरिक, आज का सुन्नी माजल्ला बड़ा मुशरिक। और फिर इसकी दलील भी साथ दी, ये नहीं कि किसी ने जुमला भूल के लिख दिया था। दलील क्या थी, कहते हैं कि युशरिकूना फिर रखाई व युफलिसूना फिर शिद्दा, वो अबू जाल वगैरह जब मुश्किल आम हालात होते तो बुतों को पुकारते थे और जब मुश्किल पेश आती थी तो रबी को पुकारते थे। और कहते हैं मुशरिकू जमाने ना, हमारे जमाने के मुशरिक, शिर्क हम दायमन फिर रखा ए व शिद्दा, फरमाया इन पे खुशी का वक्त हो फिर भी या रसूल अल्लाह कहते हैं, गमी का वक्त हो फिर भी या रसूल अल्लाह कहते हैं। यहां पर
याद रखना इस चीज को जो मैं आपके सामने पेश करना चाहता हूं। कुछ लोगों को यह भी खाम ख्याली है कि इस मौजू को बयान करने की जरूरत क्या है। देखो छोटी सी गाली तुम बर्दाश्त नहीं करते और शिर्क वाली गाली लेके तो मस्त फिर रहे। कैसा शिर्क? उन्होंने जब इसको अबू जाल से बड़ा शिर्क कहा तो उन्होंने कह दिया जो या रसूल अल्लाह कहे माजल्ला उसका निकाह टूट गया। जो या रसूल अल्लाह कह दे उसकी आगे की औलाद फिर नाजायज होगी। आगे लिखा अपनी किताब में उनका जनाजा जायज नहीं है। कितनी दूर तक सिलसिला चला गया। इस वास्ते हम ये बताने निकले हैं और इंशाल्लाह ये साबित करेंगे हमारे सीने शिर्क से करोड़ों मील दूर है। रब ने हमारी रूहों को तो ही रता फरमाई है। ये हकीकत तौहीद किताब मेरे सामने मौजूद है। इसमें सिर्फ ये पहले तो मैं बताना चाहता हूं कि अगली तकरीर की समझ आ जाए। हकीकत तौहीद सहले बिन फौजान उसकी लिखी हुई है। इसमें यहां तक लिख दिया गया कलमा शरीफ के लिहाज से 27 नंबर सफे पर, पहले मुशरिकों ने कलमा के माने को इनसे बेहतर समझा। पहले मुशरिकों ने कलमा के माने को इनसे यानी हमसे अहले सुन्नत से पहले मुशरिकों ने कलमा के माने को बेहतर समझा। कितनी वफादारी है मुशरिकों के साथ, उनको तो बेहतर कहा। रब कहता खत्म अल्लाह अला कुलूब है, उनके दिलों पे रब ने मोर लगा दी। रब ने मोर लगाई है ये कहते उन्हें समझ भी आई और समझ भी अच्छी आई है। कैसी मत मारी गई इन लोगों की। हम ये बताना चाहते हैं कि जो समझ हजरत सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को आई थी वही समझ उनके सदके आज के उनके रूहानी मुरीदों को भी आई हुई है। जो समझ ताजदारे हल्लाता हजरत अली अल मुर्तदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को आई थी वही समझ आज उनके निस्बत वालों को भी आई हुई है। लिहाजा शिर्क का धंधा करने वाले अपनी सारी जिंदगी इसी पे गुजारा करने वाले हम उनको ये वाजे करना चाहते हैं कि ये जो फरमान है मेरे नबी अलैहिस्सलाम का उस फरमान को पेश नजर रखिए। और अब इसमें जो वो लोग कहते अलैकुम से खिताब सिर्फ सहाबा किराम अलैहिम रिदवान को था तो मैं ये बताना चाहता हूं अलैकुम का खिताब कैसे है और इसके बाद उम्मत की जो सूरत हाल है उसके लिहाज से कितनी बुलंदियां इस हदीस शरीफ में मौजूद हैं। मेरे महबूब अलैहिस्सलाम का ये फरमान जिसमें फरमाया था यूशिको अंतदा अलैकुम उम्म कमा तदा अकलत इला कसअतिहा, रब वो जमाना करीब है जब आल पार्टीज इत्तेहाद मुशरिकों का हो जाएगा काफिरों का हो जाएगा और वो तुम्हें हड़प करना चाहेंगे। मेरी उम्मत वो तुम पे हमला करना चाहेंगे। जिस वक्त सहाबा किराम अलैहिम रिदवान ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस चीज को सुना ये हदीस शरीफ मुसनद इमाम अहमद में हदीस नंबर 2276 है जिसके अंदर यह वाजे किया गया और अन्नहाया की किताब मलाहिम में जिल्द नंबर 1 और हदीस सफा नंबर 37-47 है। इसके अलावा मिश्कात शरीफ में भी मौजूद है, अबू दाऊद में भी है, बहकी की दलालुन नबूवत में भी है। मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने गैब की खबर दी और फरमा जमाना आ जाएगा मेरी उम्मत पर टूट पड़ेंगे दुश्मन कमा तदा अल अकलत इला कस आतिहा, जैसे प्लेट पर खाने वाले एक दूसरे को बुला के ले आते हैं और उम्मत के वसायल को हड़प करना शुरू कर देंगे। जैसे आज आपके सामने नतीजा मौजूद। सहाबा किराम अलैहिम रिदवान ने पूछा मिन किल्लत नहनु यौमइज़िन या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या उस वक्त हमारी तादाद थोड़ी होगी? तो नबी अलैहिस्सलाम ने उनके सामने फरमा बल अंतुम यौमइज़िन कसीर, तुम्हारी तादाद थोड़ी नहीं होगी, तुम्हारी तादाद बहुत ज्यादा होगी। खिताब अलैकुम का है, क्या नबी अलैहिस्सलाम के बाद भी कोई सहाबी बन सकता? फरमाया तुम्हारी तादाद उस वक्त ज्यादा होगी। तो पता चला अलैकुम के खिताब में अगरचे सरकार ने ये लफ्ज नहीं बोले कि तुमसे बाद वाली उम्मत, लेकिन ये समझना लाजिम हो गया कि अलैकुम का खिताब सामने वालों को भी था और क्यामत तक के वालों को भी था। इस वास्ते महबूब अलैहिस्सलाम ने जो फरमाया कि मुझे तुम पर शिर्क का खतरा नहीं है, ये क्यामत तक के लिए महबूब अलैहिस्सलाम की निगाह देख रही थी और आप ये फैसला फरमा रहे थे।
हाँ, इसके होते हुए भी अगर किसी को शक है तो मैं चंद हवाला जात पेश करता हूं, जिससे इंशाल्लाह अगर कोई गैर जानबदार होकर सुनेगा तो हर शक इंशाल्लाह दूर हो जाएगा। फैसला फरमा रहे थे, हाँ इसके होते हुए भी अगर किसी को शक है तो मैं चंद हवाला जात पेश करता हूं, जिससे इंशाल्लाह अगर कोई गैर जानबदार होकर सुनेगा तो हर शक इंशाल्लाह दूर हो जाएगा। इस सिलसिला में मैं आपके सामने मुस्तदरक लिल हाकिम जिल्द नंबर 5 पेश कर रहा हूं। मुस्तदरक लिल हाकिम हदीस नंबर 470, मुस्तदरक लिल हाकिम जिसके बारे में इमाम हाकिम ने कहा आजा हदीस उन सही उल इसनाद, ये हदीस बिल्कुल सही उल इसनाद है। नंबर के लिहाज से हदीस का नंबर वो तुम्हारे सामने पेश कर रहा हूं 8010 है, जिल्द 5 है, सफा 470 है। बड़ी तवज्जो से सुनने वाली बात, हजरत उबादा बिन नुसई रदी अल्लाह तआला नु कहते हैं दखल तो अला शद्दाद बिन औस रदी अल्लाह अनहु, मैं हजरत शद्दाद बिन औस के पास गया। शद्दाद बिन औस को मैंने देखा फी मुसल्लाहु व हुवा यबकी, वो अपने जाय नमाज में रो रहे थे। फकुल तो या अबा अब्दुर्रहमान मल्लजी अबकाका, मैंने पूछा अबू अब्दुर्रहमान क्यों रो रहे हो, रोना क्यों आया है। कहने लगे रोने का सबब यह है हदीस उन समय तो हूं मेर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक हदीस है जो मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनी थी, उस हदीस को याद करके मैं रो रहा हूं। ये तुम्हारे सामने मैं उस किताब को पेश कर रहा हूं और साथ ही इब्ने माजा और मुसनद इमाम अहमद उनके अंदाज को भी आपके सामने रखने वाला हूं, जिसमें रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी ने इस तमाम तफसील को अपने लफ्जों के अंदर बयान कर दिया है। ये तुम्हारे सामने मुस्तदरक लिल हाकिम की वो 5वीं जिल्द है जिसके अंदर ये अल्फाज मौजूद हैं। उबादा बिन नुसई रो रहे थे, उबादा बिन नुसई हजरत शद्दाद के पास गए, हजरत शद्दाद रो रहे थे और पूछा क्यों रोते हो, कहा हदीस उन समेत हूं मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक हदीस है जिसको मैंने नबी अलैहि सलाम से सुना था, उस हदीस की वजह से मुझे रोना आ गया। पूछा वो कौन सी हदीस है, वमा हुआ कौन सी हदीस, बैनमा आना इंदा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत शद्दाद कहते हैं मैं नबी अलैहिस्सलाम के पास बैठा था, इज़राइल तो बेवजह ही मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकद्दस चेहरे को देखा, सरकार के चेहरे पर मुझे परेशानी सी नजर आ गई। फकुल तो भी अभी व उम्मी या रसूल अल्लाह मल्लजी अरा बिवजही का, महबूब मेरे मां बाप आप पे कुर्बान हो जाएं, ये चेहरे पे परेशानी क्यों आ गई है। तो कहने लगे मेरे महबूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया अमरुन अतखव्वफु अला उम्मती मिम्बादी, एक अमर है जिसे जिसका मुझे मेरे बाद उम्मत पर मुझे खदशा है, उसकी वजह से परेशानी मेरे चेहरे पे आ गई है। कुल तो वमा हुआ, मैंने पूछा वो क्या है, इतना परेशान हो गए वो महबूब के चेहरे पर गम नजर आ रहा है, वो क्या अमर है। तो इस पर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अशिर्क व शहवतुन खफिया, एक तो शिर्क है और दूसरी मख्फी शावत है। क्या बोला, दो चीजों को, कितनी चीजें बयान की, पहली चीज क्या, शिर्क बोलो आएगा नहीं, यूं उड़ेगा कि हमेशा के लिए उड़े ही रहेगा। दो चीजों से मुझे इस वक्त परेशानी लाहिक है, यह लफ्ज ज़हन में रखना, मिम्बादी मेरे बाद, अब कहां तक क़यामत तक की उम्मत थी उसके बारे में महबूब अलैहिस्सलाम ने फरमा दिया तखव्वफु अला उम्मती मिम्बादी, दो चीजों का खतरा, एक शिर्क का और दूसरा शहवत खफी का। हजरत शद्दाद कहते हैं कुल तो या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अतुशरिकु उम्मतुका मिम्बादिका, अतुशरिकु उम्मतुका मिम्बादिका, क्या आपके बाद आपकी उम्मत मुशरिक हो जाएगी। हजरत शद्दाद ने जब पूछा मेरे नबी अलैहिस्सलाम से कि घबराए हुए हो, परेशानी है और कहते हो शिर्क का खतरा है, कि आपकी उम्मत पर भी आपके बाद शिर्क आ जाएगा, लफज तवज्जो से सुनना, लफज ये बोले थे अतुशरिकु उम्मतुका, सिर्फ सहाबा की बात नहीं,
امتوں کا ممبادے کا آپ کے بعد کیا آپ کی امت مشرک ہو جائے گی؟ تو میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا یا شداد اما انہم لا یعبدون شمسا ولا قمرا ولا وسنا ولا حجرا۔ یاد رکھو شداد، میری امت قیامت تک نہ سورج کی پوجا کرے گی، نہ چاند کی پوجا کرے گی، نہ پتھر کی پوجا کرے گی، نہ بت کی پوجا کرے گی۔ یہ دیکھو ابن ماجہ بھی، یہ ساتھ 4204 نمبر حدیث شریف ہے ابن ماجہ کے اندر۔ یہ دونوں کتابیں میں تمہارے سامنے کھول کے رکھے ہوئے ہوں، اور دونوں کو دیکھو اور بات سنو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی۔ جب پوچھا تھا کیا آپ کی امت شرک کرے گی، فرما اما انہم لا یعبدون شمسا ولا قمرا ولا حجرا ولا وسنا، فرما میں ضمانت دیتا ہوں میری امت قیامت تک نہ چاند کو سجدہ کرے گی، نہ سورج کو کرے گی، نہ پتھر کو کرے گی، نہ بت کو کرے گی۔ تو پھر شرک کس کو کہا؟ میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمانے لگے سن لو اور قیامت تک کے لوگوں کو سنا دینا میں کسے شرک کہہ رہا ہوں جس پر میں پریشان ہو گیا ہوں۔ لیکن یراؤون بعمالہم، ریا آ جائے گا، ریاکاری آ جائے گی، ریاکاری کا خطرہ ہے۔ یراؤون الناس بعمالہم، میری امت میں کچھ لوگ ایسے آ جائیں گے جو کسی کو دکھا کے نیکی کریں گے، کسی کو دکھا کے عمل کریں گے۔ ابن ماجہ بھی تمہارے سامنے ہے اور یہ مستدرک بھی تمہارے سامنے ہے، سند ایک نہیں سندیں کئی ہیں، صحیح الاسناد بھی پیش کر رہا ہوں، ابن ماجہ سے حاسطہ سے تمہارے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ اور شرک کے دھندا کرنے والوں کے لیے یہ پیغام موت ہے۔ ہم نے کہا تھا وہ محبوب علیہ السلام کا جو جملہ ہے، لا اخاف علیکم ما الاخاف علیکم ان تشرکوا بعدی، مجھے تمہارے شرک کا کوئی خطرہ نہیں ہے۔ ہم نے کہا حدیث بیان کر رہی ہے کہ دنیا کی رغبت تو آ جائے گی مگر بت کو سجدہ نہیں ہوگا، مگر امت مشرک نہیں ہوگی۔ وہ شرک خفی تو آ جائے گا مگر شرک جلی نہیں آئے گا، ریاکاری تو آ جائے گی مگر شرک نہیں آئے گا۔ وہ لوگ ڈھنڈورا پیٹ رہے تھے، نہیں بخاری کی حدیث میں صرف صحابہ کی بات ہے، بخاری کی حدیث میں صرف اس وقت کے لوگوں کی بات ہے۔ میں نے تمہارے سامنے ان دو کتابوں سے سند صحیح سے یہ ثابت کیا ہے کہ جو بخاری کا انداز ہے وہ یہاں سے بھی بول رہا ہے۔ سرکار فرما رہے تھے جو مجھے خدشہ ہے وہ ہے ریاکاری کا، میں پریشان ہوں کہ امت میں ریاکاری آ جائے گی مگر میری امت کبھی بھی شرک نہیں کرے گی۔ یہاں اس بات کو اگر مزید سمجھنا ہے، امام احمد کی مسند یہ میرے سامنے تمہارے سامنے موجود ہے، اس کے اندر یہ جلد نمبر 5، اس میں بھی اسی حدیث کو 17,250 نمبر پہ روایت کیا گیا ہے۔ میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام سے شداد بن اوس روایت کر رہے ہیں، سرکار فرما رہے تھے اتخوف علی امتی الشرک والشہوت الخفیہ، میں شرک کو امت کے لیے خطرہ سمجھ رہا ہوں اور شہوت خفیہ کو خطرہ سمجھ رہا ہوں۔ قل تو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتشرک امتوں کا من بعدے کا، کیا تمہاری امت آپ کے بعد مشرک ہو جائے گی؟ قال نام، ہاں ہو جائے گی۔ کون سا شرک؟ فرما اما انہم لا یعبدون شمسا ولا قمرا ولا حجرا ولا وسنا ولا یراؤون بعمالہم، فرما جو میں شرک بتا رہا ہوں وہ بت پرستی والا شرک نہیں ہے۔ میری امت نہ سورج کو سجدہ کرے گی، نہ چاند کو، نہ بتوں کو، نہ پتھروں کو۔ فرما جس شرک کا خطرہ میری امت کو ہے وہ بتوں کی پوجا والا شرک نہیں، وہ ریاکاری والا شرک ہے۔ لہذا وہ حدیثیں جو لوگوں کو دکھا دکھا کر شرک والی وہ اپنا دھندا چلانا چاہتے ہیں، ان سے مراد جب سرکار نے خود بیان کر دیا اور سند صحیح سے یہ ثابت ہو گیا کہ جس سے سرکار نے مطلقاً شرک کہا ہے اس سے مراد ریاکاری ہے۔ جو اس امت کے لیے جو خدشہ تھا کہ وہ آ جائے گی
وہ ریاکاری کا خدشہ تھا، شرک اس امت کا مسئلہ نہیں ہے، اکا دکا وہ امکان تو ہر چیز کا ہوتا ہے، لیکن تھوک کے لحاظ سے جو ان لوگوں نے بیان کر دیا، یہاں تک کہ سدیس نے اپنی تقریر میں، میرے پاس وہ ریکارڈ موجود ہے مدینہ المدینہ اخبار کا، جو اس نے اپنی تقریر میں یہاں تک لفظ بول دیے تھے، 13 جنوری 2007 کا اس اخبار ہے، حج کے موقع پر تقریر کرتے ہوئے اس نے یہ کہا تھا، وَمِنْ أَعْظَمِهَا ظُهُورُ الشِّرْكِ فِي أُمَّةِ التَّوْحِيدِ، کہ سب سے بڑا فتنہ، قیامت کی نشانیوں کے موضوع پر تقریر ہو رہی تھی، قیامت کی نشانیوں کو بیان کرتے کرتے اس نے یہ کہہ دیا کہ سب سے بڑی قیامت کی نشانی کیا ہے، کہ امت توحید میں شرک آ گیا ہے، بت پرستی والا، اور کہاں آیا ہے، کتنا آیا ہے، کس جگہ آیا ہے، یہ اس نے اگرچہ الزامی طور پر کہا تھا، مگر یہ ماننا پڑا کہ ان کی تعداد تھوڑی ہے اور جمہور وہ ہیں جن کو وہ اپنے مخالف سمجھتے ہیں۔ لفظ کیا تھے؟ کہنے لگا وَهَذِهِ الرَّدِيَّةُ وَهَذِهِ الرَّزِيَّةُ قَدْ اسْتُحْكِمَتْ فِي كَثِيرٍ مِّنَ الْبِلَادِ الْإِسْلَامِيَّةِ فِي كَثِيرٍ مِّنَ الْأَقْطَارِ الْإِسْلَامِيَّةِ، اس امت میں شرک آ گیا ہے، اور شرک کہاں آیا ہے؟ مسلمان ملکوں میں، اقطار اسلامیہ، چند میں نہیں، فی کثیر من الاقطار الاسلامیہ، کہتا ہے کہ کثیر اسلامی ملک جو ہے وہ شرک سے بھر گئے ہیں۔ اب جو غیر اسلامی ہیں وہ تو پہلے مشرک، پہلے کفر سے بھرے ہوئے، اور ان کی نگاہ میں جو اسلامی ہیں وہ بھی شرک سے بھر گئے ہیں، تو پھر توحید پیچھے کہاں بچے گی؟ انہیں یہ شرک نظر آ رہا ہے، بت پرستی والا ہر طرف، لیکن میرے نبی علیہ السلام نے یہ واضح فرما دیا تھا، پر میری امت کا یہ مسئلہ ہی نہیں ہے، میری امت میں کمزوری عمل کی آ سکتی ہے، کمزوری دنیا کی محبت کی وجہ سے آ سکتی ہے، کمزوری ریاکاری کی وجہ سے آ سکتی ہے، مگر میری امت میں کبھی بھی شرک نہیں آئے گا۔ اس بات کو مزید چند حوالہ جات تمہارے سامنے واضح کرنا چاہتا ہوں، تاکہ کسی کو بھاگنے کی کوئی گنجائش نہ ہو۔ یہاں پر آپ نے مستدرک کا حوالہ سن لیا، مسند امام احمد کا حوالہ سن لیا، ابن ماجہ کا حوالہ سن لیا۔ سنو بہکین شعب ایمان جلد نمبر 5 میں 3333 صفحے پر بھی اس کو لکھا ہے، اور حدیث نمبر 6830 ہے، باب فی خلاص العمل کے اندر اس نے، انہوں نے یہ واضح طور پر کہا کہ یہ سرکار نے فرمایا تھا، میری امت کبھی بھی بت پرستی والا شرک نہیں کرے گی، میری امت کا مرض ریاکاری ہے، دنیا کی محبت ہے، اور اس میں کبھی بھی شرک نہیں آئے گا۔ ایسے ہی حلیت الاولیاء کے اندر جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 2047 ہے، جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی حقیقت کو بیان کیا ہے، اور ساتھ ساتھ اس کے اتنے شواہد موجود ہیں، حدیث کے اتنے توابع موجود ہیں، کہ جس کی بنیاد پر مطلقاً نہ کوئی سند کی کمزوری باقی رہتی ہے، نہ کوئی متن کی کمزوری باقی رہتی ہے، سند صحیح سے یہ ماننا پڑے گا کہ رب ذوالجلال کے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھ کر سینوں کو، قیامت تک کے سینوں کو یہ واضح فرما دیا تھا، میری امت میں شرک نہیں آئے گا، اللہ ہمیشہ میری امت کو شرک سے محفوظ رکھے گا۔ اس سلسلہ میں دیگر حوالہ جات میں سے سیر العلام النوالا جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 95 جو ذہبی کی حدیث تاریخ کی کتاب ہے، احادیث بھی اس میں لکھی ہیں، اس میں بڑا عجیب منظر ہے، ذہبی کی سیر العلام النوالا کے اندر اسے مزید واضح کر دیا گیا، اور جلد نمبر 4 کے اندر اس کی حقیقت جلد نمبر 4 میں واضح کی گئی، اور یہ کہا گیا ان اخفا وافا ما اخاف علیکم ایو الناس، جو سب سے زیادہ خطرہ ہے اس امت کے لیے، حضرت شداد لوگوں کے سامنے اس خطرے کو بیان کر رہے تھے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دو صحابی اس حدیث کو سن رہے تھے، ایک کا نام حضرت عبادہ ہے اور دوسرے کا نام حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالی عنہ ہے، یہ دونوں ہمارے نبی علیہ السلام کے عظیم صحابی، حضرت عبادہ اور حضرت ابو دردہ اس بات کا خطبہ حضرت شداد سے سن رہے تھے، جو ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے شرک کے لحاظ سے ارشاد فرمایا تھا، تو بڑی تیز تقریر کر دی حضرت شداد نے، اور کہنے لگے میں نے سرکار سے سنا ہے شرک آ جائے گا۔ فقال عبادہ و ابو دردہ اللہم غفرا، خدا بخشے یہ شرک کہاں سے چڑھایا، اے شداد شرک کی اتنی تم نے ہمارے سامنے تقریر کر دی کہ سرکار فرماتے ہیں مجھے شرک کا خطرہ ہے،
دونوں صحابی، ایک کا نام حضرت عبادہ اور دوسرے کا نام حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالی عنہ ہے، کہنے لگے کہاں سے یہ شرک آ گیا؟ اللہم غفرہ، رب بخشے، یہ شرک کہاں سے آ گیا ہے؟ اولم یکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قد حدثنا ان الشیطان قد جائز ان یعبد فی جزیرۃ العرب، الشداد تم کہتے ہو شرک آ گیا ہے، شرک آ جائے گا، ہم نے اپنے کانوں سے سنا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا شیطان نا امید ہو گیا ہے، اب عرب میں شرک نہیں ہو سکے گا۔ صحابی وہ مطلقاً لفظ سن کے انہوں نے حقیقت کے لحاظ سے اعتراض کر ڈالا۔ اور یہ یاد رکھیں یہاں پر صرف جزیرہ عرب کی بات ہے، اور کسی کو گنجائش نہیں نکالنے دیں گے کہ کہیں کہ وہاں تو نہیں ہوگا اور دوسری دنیا میں ہو جائے گا، نہیں نہیں۔ اس سلسلہ میں البدایہ جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 66 پر حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ روایت موجود ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا ان الشیطان قد یائس ان یعبدہ المصلون، شیطان ناکام ہو گیا، نا مراد ہو گیا، نا امید ہو گیا کہ جس نے رب کی نماز پڑھ لی ہے کبھی بت کو سجدہ نہیں کرے گا۔ پہلے وہ فرمان جو دو صحابہ نے حضرت شداد کے سامنے پیش کیا اس میں جزیرہ عرب کی بات ہے، لیکن دوسرے نمبر پر یہ ابن کثیر کی البدایہ میرے پاس موجود ہے جس کے اندر واضح طور پر یہ الفاظ لکھے گئے ہیں، جلد نمبر اس کی 1 ہے اور صفحہ نمبر 66 ہے، جہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر اس چیز کو بیان کر دیا اور سرکار کا حکم انہوں نے نقل کر دیا کہ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں شیطان نا امید ہو گیا ہے کس چیز سے؟ اَن یعبدہ المصلون، کہ اس کی نمازی پوجا کریں، اس کی نمازی پرستش کریں، اس کو نمازی سجدہ کریں۔ پتا چلا نہ جزیرہ عرب میں سجدہ اس کے بعد شیطان کو ہو سکنا تھا اور نہ ہی پوری دنیا میں سجدہ شیطان کو یعنی بتوں کو ہو سکنا تھا۔ یہ خود صحابہ نے حضرت شداد کے سامنے اپنی دلیل پیش کر دی کہ شداد تم ہمیں شرک سے ڈرا رہے ہو، جبکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ فرمان ہے کہ شرک ختم ہو گیا، نہ جزیرہ عرب میں ہوگا اور نہ ہی پوری کائنات میں ہوگا۔ جس وقت یہ بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابہ نے بطور دلیل جلد نمبر 1 میں بیان کی تو اس دلیل کو پیش کرتے ہوئے اب حضرت شداد کی آگے سے تقریر سنو۔ شداد کہنے لگے میں جو تمہیں بتا رہا ہوں اس کے لحاظ سے فما ھذا الشرک الذی تخوفونا بھی یا شداد، اے شداد وہ کون سا شرک ہے جس سے آج تم ہمیں ڈرانے آ گئے ہو؟ وہ کون سا شرک ہے جس کی تقریر تم ہمیں ڈرا کے کر رہے ہو؟ جب دونوں صحابہ نے یہ پوچھا تو حضرت شداد نے جواب دیا کہ میں کس شرک سے ڈرانے آیا ہوں؟ قالا، سن لو، لو رئی تم احدا یسلی لرجل او یسوم لہو او یتصدق لہو اترون انہو قد اشرکا، میرے بھائیو تم نے مجھ پر اعتراض کر دیا کہ شیطان نا امید ہو گیا ہے، اب شرک نہیں ہو سکے گا۔ فرمانے لگے مجھے بتاؤ اگر وہ کسی کو دکھا کے نماز پڑھے، کسی کو دکھا کے روزہ رکھے، کسی کو دکھا کے صدقہ کرے تو تم بتاؤ شرک ہوا یا نہ ہوا؟ تو صحابہ کہنے لگے ہاں ہم نے یہ سنا ہے ہمارے نبی علیہ السلام سے من صلی یرائی فقد اشرکا ومن صام یرائی فقد اشرکا۔ حضرت عبادہ نے کہا، حضرت ابو دردہ نے کہا ہاں یہ شرک ہم مانتے ہیں، سرکار نے فرمایا ہوا ہے جس نے ریاکاری کر کے نماز پڑھی اس نے شرک کیا، جس نے ریاکاری کر کے روزہ رکھا اس نے شرک کیا۔ تو صحابہ کا اس مسئلے پہ بینچ فیصلہ دے چکا ہے، صحابہ کے اندر بحث ہو چکی ہے۔ حضرت شداد جب شرک کا اعلان کر رہے تھے کہ سرکار کو خدشہ تھا کہ شرک آ جائے گا، حضرت عبادہ حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالی عنہما دونوں نے کہا نہیں شرک بت پرستی والا نہیں آ سکتا۔ تو اس پر حضرت شداد نے کہا میں بت پرستی والے شرک کی بات نہیں کر رہا، میں تو ریاکاری والے شرک کی بات کر رہا ہوں۔ اب سنو، ٹائم تھوڑا ہے، حضرت محمود بن لبید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ روایت کرتے ہیں
बहकी शोब ईमान जिल्द नंबर 5 सफा 333 हदीस 6831 कहा हमारे नबी अलैहिस्सलाम ने इन अखवाफ मा अखाफ अलैकुम, मुझे जो तुम पर खतरा है तो वो शिर्क असगर का खतरा है, मुझे जो तुम पर खतरा है वो शिर्क असगर का खतरा है, शिर्क अकबर का खतरा नहीं है। इस सिलसिले में वो जो तोहफतुल मुस्लिम अभी मैंने आपके सामने पेश की, उसके अंदर शिर्क अकबर किसे कहा गया, शिर्क अकबर का लफज किस चीज पे बोला गया, लिखता है सफा नंबर 98 पर कि ये जो वसीला है, युसम्मी हल मुशरिकून वसीला वही शिर्कुन अकबर माजल्ला, कि इसको मुशरिक तो वसीला कहते हैं लेकिन ये शिर्क अकबर है। दूसरे मकाम पर कहता है कि ये या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तलफ्फुज बोलना ये क्या है, फहाजा हुआ शिर्क अकबर वह हुआ दीन अबी जाल, कि ये अबू जाल का दीन है और ये शिर्क अकबर है। लेकिन सुनो, मेरे नबी अलैहि सलाम ने जो जिगर पिघला के तौहीद का अकीदा दिया था, ताश के बाजार में पत्थर खा के जो तौहीद का अकीदा दिया था, शिर्क की जड़ें काट ली थी और ये फरमाया था इन अखवाफा मा अखाफ अलैकुम, शिर्क अकबर कभी भी नहीं आ सकता, अगर उम्मत में आएगा तो शिर्क असगर आएगा। वमा शिर्कुल असगर, साहबा ने पूछा वो शिर्क असगर क्या है, मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमा अर्रिया, काला अर्रिया। मैं अपनी तरफ से तफसीर नहीं कर रहा, हर लफज नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का है। फरमाया शिर्क अकबर नहीं होगा, शिर्क असगर होगा, शिर्क जली नहीं होगा, शिर्क खफी होगा। पूछा गया वो शिर्क असगर या शिर्क खफी क्या होता है, तो मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया वो रियाकारी है, वो बुत को सजदा करना नहीं है। अब कितना फासला है इन लोगों की सोच में और शरीयत मुतहरा में। हमारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ऐलान कर गए कि कभी भी मेरी उम्मत के अंदर शिर्क अकबर नहीं हो सकता, शिर्क जली नहीं हो सकता, बुत परस्ती वाला शिर्क कभी भी इस उम्मत के अंदर नहीं आएगा। इस उम्मत के अंदर जो शिर्क है वो शिर्क खफी के माना में है, वो रियाकारी है। अफसोस है कि वो रियाकारी जो सीना जोर घोड़े की तरह दौड़ के उम्मत को रौंद रही है, उसकी तरफ से इन खाश के बंदों ने लोगों की तवज्जो हटाने के लिए दूसरी तरफ लोगों को रोक कर दिया है, जिसकी बुनियाद पर उम्मत बेचैनी के सांस ले रही है। लिहाजा अकीदा तौहीद सेमिनार ये वाजे करना चाहता है कि वो शिर्क इस उम्मत का मसला ही नहीं है, जिसको उन्होंने खामखा इंजीनियर्ड फतवे की जद में बना रखा है। इस उम्मत का मसला रियाकारी से बचना है, लिहाजा हमें अपने सीनों की तलाशी लेकर रियाज कारी के मर्ज को दूर कर देना चाहिए। यहां इस सिलसिला में मुतअद्दद दलायल दीगर भी मौजूद हैं। बुखारी शरीफ के अंदर हदीस नंबर 6435 है, हमारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने यह इशाद फरमाया है, हजरत अबू हुरैरा रावी हैं, ताइस अब्दुद्दीनार व दिरहम, फरमाया क्या हुआ, मर गया दिरहम का बंदा, तबाह हो गया दीनार का बंदा, अबद कह दिया। हालांकि कोई दिरहम रब के सामने सजदे तो नहीं करता, सामने दीनार रख के सोना रख के सजदे तो कोई नहीं करता। मुसलमानों में सिर्फ प्यार होता है सोने का, प्यार होता है चांदी का, तो हमारे नबी अलैहिस्सलाम ने लफ्ज अबद बोला कि जो इस्लामी हक अदा नहीं करता और दीन को छोड़कर हर वक्त उस दुनिया के पीछे लगा रहता है। महबूब अलैहिस्सलाम फरमाने लगे वो कौन है, वो अब्द दुनिया है, वो अब्द दिरहम है, वो अब्दुल्ला नहीं रहा, अब तो दुनिया बन गया है, अब तो दीनार बन गया है। लिहाजा इस नुक्ते नजर पर हमारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सारी गुफ्तगू फरमाई है। आज जरूरत है कि अब तो दुनिया और अब तो दिरहम बनने वाले लोगों को समझाया जाए कि अब्दुल्ला बन के सरकार के गुलाम बन के अपनी जिंदगी बसर करते चले जाओ। यहां बड़ी लजीज बात है जो मुस्तदरक लिल हाकिम में मौजूद है और इसके साथ साथ हदीस शरीफ की दीगर बहुत सी किताबों में मौजूद है। उसके लिहाज से मैं आज के इस मौजू को इंशाअल्लाह पूरी तरह वाजे करने की कोशिश कर रहा हूं कि कौन सी चीज है जो सबसे पहले इस उम्मत से निकलेगी और किस तरह जवाल आएगा। ये एक तरतीब है, सबसे पहले मुआमलात वाला दीन तरक करना, फिर इबादात वाला दीन तरक करना, फिर जाके इबादात का नाम भी भूल जाना, फिर जाके सिर्फ कलमे के लफ्ज याद रह जाना। ये शिर्क वाला मामला
जो हदीसों में जिक्र है कि कुछ कबायल मुशरिक बन जाएंगे, वो उस वक्त है जब कुरान उठ चुका होगा, क्यामत आ चुकी होगी। इन लोगों के फतवे के मुताबिक तो डेढ़ सदी गुजर गई है, क्यामत नहीं आई। वो शिरक जो इन्होंने मक्का शरीफ, मदीना शरीफ और ताइफ के लोगों का करके तलवार चलाती थी और कत्लेआम किया था, ये फतवा झूठ था, वरना कब की क्यामत आ चुकी होती। जिस शिरक के लफ्ज बोलकर के चंद कबायल मिल जाएंगे, वो शिर्क उस वक्त पूर्वे क्यामत का शिर्क है जब अल्लाह कहने वाला कोई नहीं रहेगा, कुरान उठ जाएगा, उस वक्त का वो माहौल है। आज इस उम्मत का माहौल क्यामत की उन बड़ी अलामतों से पहले वो बुत परस्ती वाला शिर्क नहीं, रियाकारी वाला शिर्क है। और आज इन लोगों ने जो कह दिया कि इन लोगों का कलमा मोतबर नहीं है, ये सारे मुशरिक हैं, मैं सहाबा से फतवा तुम्हें लेके देता हूं, हमारा तो कलमा भी बड़ी वैल्यू वाला है। बहुत दूर जाकर जब सिर्फ लफ्ज बाकी रह जाएंगे, वो कलमा भी जन्नम से निकाल लेगा। हजरत हुज़ैफा बिन यमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, मुस्तदरक लिल हाकिम जिल्द नंबर 5 सफा नंबर 6669 हदीस नंबर 8508, जिसके अंदर सैयद आलम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है। इब्ने माजा हदीस नंबर 449, और मजे की बात यह, अल्बानी जैसा हदीसों की सही हदीसों को जरीफ करार दे देने वाला भी यहां डंडी नहीं मार सका, उसको इस हदीस की सेहत का कौल करना पड़ा है, अल्बानी को भी मानना पड़ा है कि यह हदीस बिल्कुल सही हदीस शरीफ है। मुस्तदरक हाकिम में इसको सही करार देकर इस हदीस को बयान किया गया है। यह मेरे हाथ में वो मुस्तदरक हाकिम है, उसकी ये हदीस तुम्हारे सामने पढ़ रहा हूं। ये इब्ने माजा है, दोनों किताबें तुम्हारे सामने हैं, मैं तुम्हारे सामने हदीस पेश कर रहा हूं। रावी कौन है? हजरत हुज़ैफा बिन यमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जो हदीस में वो माहिर हैं जिन्हें सरकार ने गैब की बातें बड़ी बताई हुई थी, फितनों का इल्म दिया हुआ था। अल बिदाया में भी यह हदीस लिखी हुई है कि हजरत उमर किसी का जनाजा पढ़ने से पहले इनसे क्लियरेंस करवा लेते थे कि तुम्हें सरकार ने सब कुछ बताया हुआ है, मैं जनाजा पढ़ने लगा हूं, मुझे इस बंदे के ईमान के बारे में बता देना। ये देखो, मुस्तदरक लिल हाकिम और इब्ने माजा दोनों सही रिवायतें, सही हदीसें मैं तुम्हारे सामने पेश कर रहा हूं। قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يدرس الاسلام كما يدرس وشي الثوب। पर वक्त आएगा इस्लाम के नक्शो निगार मिट जाएंगे। कैसे? कमा यदरसो वशय सौब, जिस तरह कपड़े का नक्शो निगार मिट जाता है। अब कपड़े पे नक्श बने होते हैं, पहले वो अच्छी तरह नजर आते हैं और फिर आहिस्ता आहिस्ता धीमे हो जाते हैं। पर अब पहले मेरा इस्लाम, इसके नक्श बड़े गहरे हैं, लेकिन बिलाकर जिंदगी गुजर की जाएगी, बहुत सदियां गुजर जाएंगी, क्या होगा? इस्लाम के नक्श धीमे हो जाएंगे। सीने पे हाथ रख के सुनना, अभी वो वक्त नहीं आया। कहीं ये ना सोच बैठना कि हमारी बात हो रही है। आज इस्लाम के नक्श बाकी हैं, उभरे हुए हैं, नजर आ रहे हैं और गालिब भी हैं। देखो, सरकार ने गैब की खबर दी और ये हदीसें वही बयान कर सकता है जिसे इल्म हो, अकीदा हो कि वो गैब की खबरें देते हैं। जिसका अकीदा हो कि कल की बात नहीं बताते, वो ये हदीसें कैसे बयान कर सकेगा? ये दोनों हदीस की किताबें, हवाला इसके अलावा अन्नहाया फिल फितन में भी मौजूद है, उसकी जिल्द नंबर 1 सफा 30 है। मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इस्लाम के नक्श मदम पड़ जाएंगे जैसे कपड़े के मदम होते हैं, तो क्या नतीजा निकलेगा? अब यह बात है जिससे पता चलता, अभी मदम नहीं हुए, फर्क आया है मगर अभी मदम नहीं हुए। क्यों? जब मदम हो जाएंगे, मिट जाएंगे, तो क्या होगा? फरमाया, हत्ता ला युद्रा मा सियामुन वला सदकतुन वला नुसुकुन। फरमाया, यहां तक कि किसी बंदे को जमीन पर पता ही नहीं होगा नमाज क्या होती, रोजा क्या होता, हज क्या होता है। ला युद्रा, ये जाना नहीं जाएगा। आज ये हजारों बैठे हो, मैं पूरे वसूख पे कहता हूं, एक भी ऐसा नहीं जिसको नमाज का पता ना हो, एक भी ऐसा नहीं जिसको रोजे का पता ना हो, एक भी ऐसा नहीं जिसको हज का पता ना हो। पता चला, जिस जमाने की बात हमारे नबी अलैहिस्सलाम कर रहे हैं, अभी वो जमाना नहीं आया। अभी वो जमाना, सारे बोलो, अभी वो जमाना, जिस जमाने में इस्लाम के नक्श मिट जाए, अभी वो जमाना। अब जिस वक्त ऐसा आ जाएगा तो फिर क्या होगा? मेरे महबूब अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, जब वो जमाना आ जाएगा, युसरा अला किताबिल्लाही फी लैला फला
जब का फिल अर्द मिन हो आया, तो एक रात में कुरान मिट जाएगा, एक रात में कुरान उठ जाएगा, एक रात में कुरान चलता बनेगा, यहां तक कि एक आयत भी बाकी नहीं रह जाएगी। मैंने तमहीद में कहा था, सीने पे हाथ रख के कहता हूं, ये कुरान इथॉरिटी है, गारंटी है कि शिर्क नहीं है। जब शिर्क आ जाएगा कुरान उससे पहले उठ जाएगा, क्योंकि अभी जो तरतीब है नमाज रोजे के लिहाज से, फरमा वो जमाना आएगा जब किसी को पता नहीं होगा कि नमाज क्या है, रोजा क्या है, हज क्या है, जकात क्या है, फिर क्या होगा? फरमाया फिर कुरान उठ जाएगा। कितना जल्दी उठेगा कि उसके लिहाज से मेरे महबूब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, ला जब का फिल अर्द बिन हो आया, अलहम से लेकर वन्नास तक एक आयत भी जमीन पे नहीं बाकी रह जाएगी, एक आयत भी। शायद किसी को यह जेन में आ रहा हो कि कुरान तो अजली अबदी कलाम है, इसे मिटा कौन सकता है? मिटाने की बात नहीं, उठ जाने की बात। यहां पर इब्ने माजा में तो बाकायदा बाब इस चीज का लिखा गया, ये देख लो, बाबो ज़हाबिल कुरान, कुरान के चले जाने का बाब। शुक्र करो रब का कि कुरान हमारे पास है, डरो उस जमाने से जब लोगों को कुरान नहीं मिलेगा, अलमारियों में बंद करने से भी नहीं रहेगा, दिलों से उठ जाएगा, अलमारियों से उठ जाएगा। कितने सालों में? फरमा एक रात के अंदर चला जाएगा, और पीछे एक आयत भी बाकी नहीं रहेगी। मैं पूछता हूं, वो जमाना बुरा होगा या आज का? यानी बुराई इस लिहाज से, अहले जमान के लिहाज से, जमाना तो ठीक ही है, उस वक्त ज्यादा खराबी होगी या आज? आज ज्यादा खराबी है या उस वक्त? सारे बोलो, जब ना नमाज का पता होगा ना रोजे का पता होगा। आज इधर अजान होती है, उनकी मस्जिदें भी देख लो, दाता का दरबार भी देख लो, सफों की सफे नमाजियों की, ये सारा चमन जो खिला हुआ नजर आ रहा है, ये तो सजदा करने वालों का चमन है, ये रोजेदारों का चमन है, ये नमाजियों का चमन है। पता चला कि जिस वक्त नाम नहीं जाएगा किसी को कि नमाज क्या होती है, रोजा क्या होता है, हज क्या होता है, उस वक्त फिर कुरान उठ जाएगा। लेकिन एक चीज फिर भी बाकी होगी, बड़ी तवज्जो से सुनना, मैं तरतीब बयान कर रहा हूं। इन लोगों ने उल्टी तरतीब बयान की हुई है, इन लोगों ने माजला ईमान का जनाजा पहले निकाल दिया, उसके बाद अमर की बात कर रहे हैं, शिर्क को पहले मुसल्लत कर दिया है और उसके बाद कहते नहीं अमल अभी बाकी है, ईमान चला गया। हम वो जो जुज्वी तौर पर होता है वो अपनी जगह, लेकिन इजमाई तौर पर थोक के लिहाज से जो ये बयान करना चाहते हैं, मैं कहता हूं गलत है ये फतवा। हालात भी बयान करते हैं, तारीख भी बयान करती है, जमाना भी बयान करता है, कुरान और सुन्नत का भी ये बयान मौजूद है कि सैयद आलम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़ह फरमा दिया था कि जिस वक्त ऐसी सूरत हाल होगी, नमाज का भी लोगों को पता नहीं होगा, कुरान उठ जाएगा, एक रात के अंदर सारी आयतें चली जाएंगी, तो फिर क्या होगा? कुर्बान जाएं अपने नबी अलैहिस्सलाम के इल्म गैब के, जो रब की उन रब ने उनको अता फरमाया है। फरमाया जब का तवाइफ मिनन्नास, कुछ लोग बाकी रह जाएंगे, अश्शैखुल कबील वल अजूजुल कबीरा, आम नहीं, थोड़े थोड़े, यंग जनरेशन नहीं, बूढ़े, बूढ़ा मर्द और बूढ़ी औरत, वो बाकी कुछ रह जाएंगे। क्या होगा? यकूलूना अदरकना आबाना अला हाजिहिल कलिमा, बाप दादा ये कलमा पढ़ते थे, नमाज का नहीं पता, रोजे का नहीं पता, हज का नहीं पता, और कलमे का भी इतना ही पता है कि बाप दादा पढ़ते थे। अला हाजिल कलिमा कौन सा? ला इलाहा इल्लल्लाह, नहीं पूरा कलमा, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, क्योंकि ला इलाहा इल्लल्लाह पूरे कलमे का नाम है। पर सिर्फ ऐसा मामला रह जाएगा, कलमे का नाम बाकी रह जाएगा। तवज्जो से सुनना, अब कितना बोध हो गया, आज तो वो जमाना नहीं, आज वो जमाना, सारे ये फतवा दे सकते हो, आज वो जमाना, आज वो जमाना, सारे कहो ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह।
आज तो सब बच्चों बच्चे को भी आता है, अभी वो जमाना नहीं, वो जमाना आएगा तो क्या होगा। फरमा एक बूढ़ा मर्द और एक बूढ़ी औरत वो कहेंगे अदरकना आबाना अला हाजिल कलिमा, हमने बाप दादा को पाया था, ये कलिमा वो पढ़ते थे, हमें तो बस फनहनु नकूलुहा सुना था, कह देते हैं, हमें ये पता नहीं कि ला इलाहा इल्लल्लाह के मफहूम क्या होते हैं, ना नमाज का पता, ना रोजे का पता, ना हज का पता, ना जकात का पता, कलमे के लफ्ज आते हैं। अदरकना आबाना, हमने अपने आबा को पाया था। अब इन लोगों का हुक्म शरी क्या है? ये लोग आज के नजदी मुफ्ती तो कहते हैं कि आज के ये मुसलमान इनसे वो अबू जाल अच्छा माना समझता था, इन्होंने हमारा कलमा माजल्ला रिजेक्ट कर दिया। हदीस से पूछो, सहाबा से पूछो कि उस वक्त जब उन लोगों को पता नहीं होगा नमाज क्या है, रोजा क्या है, हज क्या है, जकात क्या है, कलमे का लफ्ज आता होगा तो उनका शरी हुक्म क्या होगा। हजरत हुज़ैफ़ा बिन जमान रदी अल्लाह ताला अन्हो से सिला बिन जुफर ने पूछ लिया, एहसान किया हम पे, अगर ना पूछते तो ना मानने वाले कभी ना मानते, शायद अब भी ना माने, मगर हम हक तो अदा करेंगे इंशाल्लाह। हम दल दल में फंसे कारवां को मंजिल का पता जरूर देंगे, नजद के गंजे पत्थरों तक ये पैगाम जरूर पहुंचाएंगे। मेरे महबूब अलैहिस्सलाम के सहाबी ने जब यह हदीस बयान की तो सेला ने पूछा, क्या पूछा? कहने लगे मा तुग्नी अन्हुम ला इलाहा इल्लल्लाह, इस ला इलाहा इल्लल्लाह का फायदा उन्हें क्या होगा? मा तुग्नी अन्हुम ला इलाहा इल्लल्लाह वहुम ला यदरूना मा सियामुन वला सदकतुन वला नुसुकुन, जिन्हें पता ना हो नमाज क्या, रोजा क्या, हज क्या, उन्हें ला इलाहा फायदा क्या देगा? सहाबी के सामने हजरत सेला ने पूछा मा तो अग्नियानो मा इस्तफामिया, क्या फायदा होगा उनको इस कलमे का, जिन्हें पता नहीं नमाज क्या है, रोजा क्या है, हज क्या है। ये याद रखना, नमाज रोजा हज को ना जानना इतना बड़ा जुर्म नहीं जितना बड़ा जुर्म तो इन्हें रिसालत है। कोई इस मसले को दूसरी तरफ जाके क्रास मार के दूसरे मसले को खत्म ना करे। वो बंदा जो गुस्ताख है उसका नमाज के तरीके को छोड़ के कितने वो नुक्ते भी बयान करता रहे फिर भी कोई फायदा नहीं है। यहां सूरत हाल क्या थी? मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया था नमाज रोजे का पता नहीं होगा कलमा पढ़ेंगे। सहाबी से पूछा सिला ने तो फिर कलमे का फायदा क्या होगा? अब एक मरतबा हशाश बशाश होके इस बात की गवाही को सुनना, जो फतवा मेरा नहीं, जो फतवा हजरत हुज़ैफ़ा बिन जमान का है, जो फतवा सुफ़ा वालों का है, जो फतवा हक परस्तों का है, जो फतवा शिर्क की जड़ें काटने वालों का है, जो फतवा शिर्क के धंधे और कारोबार बंद करने वालों का है, क्या फतवा है? जिस वक्त एक बार पूछा हजरत हुज़ैफ़ा ने चेहरा फेर लिया, सेला ने दूसरी बार पूछा मा तुग्नी अन्हुम ला इलाहा इल्लल्लाह, ए हमारे मुफ्ती साहब हजरत हुज़ैफ़ा बताओ वो ला इलाहा इल्लल्लाह का फायदा क्या होगा, आपने फिर सर फेर लिया। तीन मरतबा सर फेरा मगर सेला ने कहा नहीं पूछ के छूटूंगा। अब जिस वक्त उन्होंने जिद की हमारा काम बन गया है, कहते हैं बताओ बताओ क्या फायदा होगा उनको कलमे का, क्या फायदा होगा उनको कलमे का। तो सुम अकबला अलैहि फिसाले साते, जब तीसरी बार सेला ने कहा ना बता के बताओ नहीं जाने दूंगा, बस नमाज रोजे का पता ही नहीं, पढ़ना तो दूर की बात है, नमाज रोजे का पता ही नहीं और सिर्फ कलमे के लफ्ज आते हैं, फायदा क्या होगा? सुनना ईमान जोश में आ जाएगा। क्या कहा था हजरत हुज़ैफ़ा बिन जमान ने? फरमाने लगे हजरत हुज़ैफ़ा बिन जमान, जिस वक्त तीसरी बार पूछा या सेला तुम जी है मिनन्ना, ये कलमा भी आग से निकाल के ले जाएगा। अभी काफी वक्त दरकार है इस वास्ते आप बैठ जाएं। चूंकि देखो सेला को क्या कहा, फरमाया या सेला तुम जी है मिनन्ना, वो कलमा भी आग से ले जाएगा, आग से निकालेगा, आग से निजात देगा, आग से बचाएगा। मैं पूछता हूं उन गूंगे मुफ्तियों से
करोड़ों के कलमे को रिजेक्ट करने वालों, तुम्हें कि ये किसने इख्तियार दिया है? हजरत हुजैफा बिन जमान तो बता रहे हैं, जब दीन बड़ा ही कमजोर हो जाएगा और मोमिन बड़ा ही कमजोर हो जाएंगे, नमाज भी नहीं होगी, रोजा भी नहीं होगा, हज भी नहीं होगा, जकात भी नहीं है, लेकिन फिर भी शान क्या होगी? वो कलमा उनको जहन्नम के अजाब से बचा लेगा। तुम जी है मिनन्नार। आगे ये वजह जरूरी है, कोई मुर्जिया ना बन जाए। मतलब क्या है कि रब ने चाहा तो डायरेक्ट ले जाएगा, और अगर चाहा तो अजाब देगा, मगर कलमा बिल आकर जन्नत में ले जाएगा। दायमी तौर पर जहन्नम में काफिर मुशरिक रहेगा। तो पता चला कलमा तो वो भी वो तुम्हारा है। मैं दावत फिक्र दे रहा हूं भूले हुए लोगों को, मानने वालों तुम तो मानते ही हो, मैं थर्ड पर्सन के जहन की तरफ यह बात मुतवज्जे कर रहा हूं। आज हमारे कलमे पर अपने नहुसत के पानी फेरने की कोशिश करने वालों, यह कलमा सीनों से कोई नहीं मिटा सकता। आज का कलमा तो बड़ा अजीम शान अंदाज है पढ़ने का, कलमा तो कलमा ही है, मगर पढ़ने वालों के चेहरे भी तो नजर आ रहे हैं। देखो पीराने तरीकत को, देखो उलमाए शरीयत को, देखो मजमे के चेहरों को, कलमे का नूर नजर आ रहा है। इस वास्ते वो फतवे हम उनके डंग काटने आए हैं, जुल्म किया उम्मत पर, शिर्क का फतवा लगाकर अपने तौलियां भरने के लिए धंधा किया गया। कलमा उस वक्त भी जन्म से निकाल ले जाएगा जिस वक्त लोगों को नमाज रोजे की भी खबर नहीं होगी। इस वास्ते ये सूरत हाल मैं अभी अपनी तकरीर का आगाज तुम्हारे सामने रख रहा हूं। कुल नारु जहन्नम अशद हर्रा, ये एसी वाले अगर खराबी कर रहे हैं तो कोई बात नहीं, दिल में जो इश्क नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ठंडक है उससे सारी गर्मी दूर हो जाएगी। लोग कल ताज्जुब करेंगे, एसी बंद था फिर भी बंद तोड़ने वाले बंद तोड़ रहे थे, पिघल जाएंगे, सुलग जाएंगे, मगर फिर भी जो हक है वो इंशाल्लाह बयान करके छोड़ेंगे। ये आगाज है इस गुफ्तगू का। झूठ बोला लोगों ने शिर्क का फतवा लगा के। ये कलमा इतना पक्का कलमा है आज दिलों में, जब वो जमाना आएगा फिर भी अभी कलमा अपना रंग दिखा रहा होगा, और उस वक्त भी इस कलमे की बहारें नजर आ रही होंगी। आओ एक मरतबा अल्लाह के नाम का विर्द कर लो ताकि अगली बात चल सके। या अल्लाह या अल्लाह शफ़े फीना रसूल अल्लाह, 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 या अल्लाह या अल्लाह शफ़े फीना रसूल अल्लाह। शमसामी हजरत, अब ये शिर्क का फतवा झूठा है और जुर्म है, और ये जुर्म हमारे नबी अलैहिस्सलाम ने देखा और इसको बयान किया। आप सोचते होंगे इतने फतवे लगते हैं रोजाना मगर फिर भी हमारी सेहत को कोई फर्क नहीं, इसका सबब क्या है? सबब ये है कि हमारे नबी अलैहिस्सलाम सारे फतवों के तीरों का रुख अपनी रहमत से मोड़ गए हैं। मेरे महबूब अलैहिस्सलाम ने बाकायदा इस फितने का जिक्र किया था और जिक्र करके उसको बयान किया था। अब मेरे पास यह है तफसीर इब्ने कसीर, इसके अंदर जिल्द नंबर 2 सफा नंबर 276 पर यह हदीस शरीफ मौजूद है। सैयद आलम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह देखा था और इसको अपने सहाबा के सामने बयान किया था। सही इब्ने हब्बान जिल्द नंबर 1 सफा नंबर 108 इब्ने हब्बान, उसके अंदर भी हदीस शरीफ मौजूद है और सनद
اس کی اتنی عظیم ہے. ابن کثیر نے کہا ھذا اسناد جید, اور امام احمد بن حنبل جیسے لوگ اور یحییٰ بن معین جیسے لوگ اس کی صحت کو بیان کر رہے ہیں. وہی حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو فتنوں کی حدیثیں بیان کرنے کے سپیشلسٹ ہیں, سچی باتیں آگے بتاتے رہے, انہوں نے ایک حدیث شریف بیان کی. حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا, یہ ابن حبان صحیح ابن حبان کی وہ تمہارے سامنے صفحہ نمبر 108 جلد نمبر 1 اس کے اندر یہ حدیث شریف موجود ہے, اور ادھر ابن کثیر اس کے علاوہ 9-10 اس کے ماخذ موجود ہیں, اور سند بالکل کلیئر ہے. اور سوچنا تم نے ہے خود کہ یہ کون لوگ ہیں جن کا ذکر ہو رہا ہے. میں نے ایک مرتبہ دبئی میں 3 گھنٹے اس پر مناظرہ کیا تھا, اور 3 گرو میرے سامنے ایک بار بھی اپنی برات کو ثابت نہیں کر سکے تھے. جامع مسجد سفیان ثوری میں وہاں اس حقیقت کو واضح کیا گیا. اب دیکھو ہمارے نبی علیہ السلام نے فرما ان مما اتخوف علیکم رجل قرأ القرآن, مجھے تجھ پر ایک بندے کا خطرہ ہے. وہ کون ہے؟ وہ کون ہے؟ فرما قرأ القرآن. اب لفظ قرأ اگرچہ ماضی کا ہے, حضرت تشریف رکھ, لفظ قرأ اگرچہ ماضی کا ہے مگر چونکہ پہلے مستقبل کے لیے بات آ گئی, خوف ہوتا ہے مستقبل کا, اس واسطے ہر لفظ کا معنی مستقبل میں کیا جائے. کچھ لوگوں نے ابن کثیر کا ترجمہ کرتے وقت بڑی ڈنڈی ماری ہے, اور وہ چوری میرے استاد محترم حضرت مولانا مفتی ظہور احمد جلالی صاحب نے پکڑی ہوئی ہے. وہ کہتے ہیں ایک بندہ تھا جس نے قرآن پڑھا تھا. میں کہتا ہوں وہ قرآن کون سا تھا جو اس سے پہلے نازل ہوا تھا؟ جس نے قرآن پڑھا تھا پہلے, قرآن نازل سرکار کے زمانے میں, وہ پہلے کون پڑھ گیا تھا؟ میرے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں ان مما تخوف علیکم رجل قرأ القرآن, مجھے تم پر ایک بندے کا خطرہ ہے. کون ہوگا؟ گرنتھ کا مبلغ نہیں ہوگا, تورات ہاتھ میں نہیں ہوگی, زبور ہاتھ میں نہیں ہوگی, انجیل ہاتھ میں نہیں ہوگی, قرآن ہاتھ میں ہوگا. حتی اذا رؤیت بہجت علیہ وکان رداء الاسلام, ظاہری رونق ایک مرتبہ اس پہ نظر آئے اور چادر اسلام والی ہوگی, اسلام کی چادر اوڑھ کے قرآن ہاتھ میں لے کر ایک بندہ آئے گا, مگر ہے اتنا درندہ, سرکار فرماتے ہیں مجھے اس کا خطرہ ہے امت پر. چادر اسلام کی اوڑھے گا, درس قرآن کا دے گا, لیکن سرکار فرماتے ہیں مجھے امت پر اس کا خطرہ ہے. تو پتا چلا کچھ ایسے ہیں ہاتھ میں قرآن لے کر اسلام کا لبادہ اوڑھ کر پھر بھی نوکری شیطان کی دے رہے ہوتے ہیں. سنو حدیث کے الفاظ, یا تراہ الا ما شاء اللہ, اللہ اسے لے جائے گا جدھر چاہے گا, فن سلخ منہ, وہ اپنی اس کھال سے نکل آئے گا وہ جو اسلام والی اوپر اڑی ہوئی ہوگی. وانا باز ورا ظہر ہی, قرآن کو پیٹھ پیچھے پھینک دے گا, پھر کیا کرے گا؟ وہ سا اعلی جار ہی بسیف, پڑوسیوں پر تلوار سے حملہ کر دے گا. حملے کی بنیاد کیا ڈھونڈے گا؟ جغرافیہ, لسانی تعصب, برادری عزت؟ نہیں, فرمایا رماہ بالشرک, شرک کی جواب بنیاد ڈھونڈے گا. تلوار سے حملہ کرے گا کیوں؟ کہ یہ لوگ مشرک ہو چکے ہیں. معاذ اللہ, حملے کا جواب شرک کو بنائے گا کہ چونکہ یہ مشرک ہو گئے ہیں لہذا ان کو مار دیں, ان کی بیویاں چھین لیں, جیسے انہوں نے اپنی کتابوں میں لکھا ہوا, کوئی حرج ہی نہیں کہ یہ لوگ مشرک ہو چکے ہیں. میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں سآلا جاری بالسیف ورماہ بالشرک, شرک کا فتویٰ لگا کے قتل کرے گا لوگوں کو توحید کا علم بردار بن کر, کہ میں مار رہا ہوں لوگوں کو اس واسطے کہ میں توحید کا علم بردار ہوں, اور یہ مسلمان جو ہے یہ مشرک ہو چکے ہیں معاذ اللہ. جب میرے نبی علیہ السلام نے یہ پوچھا تو چونکہ حذیفہ بن یمان نے حضرت صلہ جیسے لوگوں کو جواب دینا ہوتا تھا کہ بعد میں مجھ سے پوچھیں گے, میں پہلے سرکار سے تو پوچھ لوں, تو میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا یا نبی اللہ ایہما اولا بالشرک, جس زمانے کی غیب کی خبر محبوب آپ نے ہمیں دی, دو پارٹیاں ہوں گی, ایک ہوں گے قرآن ہاتھ میں لے کر دین کا لبادہ اوڑھ کر شرک کے تیر مارنے والے, اور دوسرے ہوں گے مظلوم شرک کے تیر کھانے والے. ان میں سے اس غلطی کا مستحق کون ہوگا؟ کون ہوگا مجرم؟ کون ہوگا مکار؟ کون ہوگا
महबूब तुम्हारी निगाहों के सामने सब कुछ है तो बता दो, ताकि अगर मजलूम तीर खाएं कम अज कम तुम्हारे जुमलों से आराम तो पा जाए। अय्युहुमा औला बिश्शिर्क, दोनों में से औला बिश्शिर्क कौन होगा, कौन होगा जो उस कसीन अदीम से खाली हो चुका होगा, तीर मारने वाला या तीर खाने वाला? जवाब सुनना, मेरे नबी अलैहिस्सलाम की जुबान बोली, कौल बलिर रामी, बलिर रामी, सारे बोलो बलिर, बलिर रामी। फरमा वही जिसने हाथ में कुरान पकड़ा, इस्लाम का लिबादा ओढ़ा, फिर शिर्क को बेस बना के करीबियों पे तलवार से हमला किया। मेरे नबी अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं, शिर्क के तीन खाने वाले मुजरिम नहीं, मारने वाला मुजरिम होगा। जवाब दे कोई इसका, झूठता वो फतवा शिर्क का जिसकी बुनियाद पर 60,000 ताइफ के मुसलमान शहीद किए गए, झूठता वो फतवा शिर्क का जिसकी बुनियाद पर मदीना शरीफ के लाख मुसलमान या रसूल अल्लाह कहने वाले शहीद किए गए, झूठता वो फतवा शिर्क का जिससे काबा और मक्का शरीफ के रहने वाले लोगों को कत्लेआम किया गया। मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने फैसला कर दिया, और अगर तारीख ढूंढो, रब की कसम खा के कहता हूं, एक बंदे के सिवा जो उनकी तहरीक का बानी है, पूरी तारीख में किसी पर ये अलामतें सच्ची नहीं आए। हाथ में कुरान, इस्लाम का लिबास, शिर्क का फतवा लगा के कत्लेआम। कत्लेआम में आप हिटलर का नाम ले सकते थे, मगर वो शिर्क का फतवा लगा के नहीं कर रहा। ये सारी अलामतें चेले अपने गुरु में देखें और हमें जवाब दें। उनकी निस्बत उनसे मिली है, सारी हमारी निस्बत तैबा से मिली है। फतवा झूठ था और झूठ है, लगाना जुर्म था और जुर्म है। ये सबब क्या था वो भी आगे बयान होता है, लेकिन ये सीनों में बात महफूज कर लो, ये मेरा तुम पे कर्ज है, तुमने गली गली बच्चे बच्चे तक पहुंचानी है ये बात। हर तरफ इदारा सिराते मुस्तकीम के प्लेटफॉर्म से इस नूर को आम करना है, इस नूर को फैलाना है। ये अकाबर जो हमारी पुश्त पे हाथ रखकर सरपरस्ती करने वाले हैं, अल्लाह इनकी जिंदगियां सलामत रखे, हम इनके झंडे तले फिसक के खात्मे के लिए आखिरी दम तक जाएंगे। अब यहां पर जिस वक्त ये बात बयान हो गई, इसमें मैं इस जुल्म पर उनके अपने भी बोल उठे। हदीयतुल महदी वहीदुज़्ज़मान की किताब है, उसके अंदर उसने ये वाज़े लिख दिया, आज अगर ये कह दे वो हमारा नहीं तो फिर उनकी मर्जी है, लोग वैसे अपने बाप बदलते नहीं होते। हिंदुस्तान में आले हदीस की इल्मी खिदमात किताब उठा के देख लो, कहा गया हमारे वहीदुज़्ज़मान ने सियासत्ता के तर्जमे किए, जब तर्जमे करके फख्र करने की बात हो फिर तो उनका हो, और जब उन्हें रेंज डाल के मरोड़े फिर किसी और का बन जाए, ऐसा नहीं हो सकता। याद रखें हकीकत पर, इन्नल कजूबा कद यस्दुको, बड़ा झूठा भी कभी सच बोल जाता है। हदीयतुल महदी मेरे हाथ में मौजूद है, इसके अंदर रोना आ गया वहीदुज़्ज़मान को, और उसने ये बात लिख दी, ये सफा नंबर 26 है। शद्दद बादु इख्वानेना मिनल मुतखिरीन, कहता हमारे कुछ मुतखिरीन लोगों ने शिद्दत की है, फी अमरे शिर्क, शिर्क के मसले में क्या शिद्दत की है, व दैया का दायरा तल इस्लाम, हमारे कुछ लोगों ने इस्लाम का दायरा तंग कर दिया, इस्लाम की लकीर से धक्के मार मार के कौम को निकाल दिया, आउट कर दिया इस्लाम की ग्राउंड से, और शिर्क के फतवे में उन्होंने तशद्दुद किया है। ये नीचे उन्होंने लिखा है हाशिए पर, ये कौन था जिसने धक्के मार के मोमिनों को इस्लाम की ग्राउंड से निकाला और तंग किया दायरा, ये मैं नहीं कह रहा, वो लिख रहे हैं, वो शेख अब्दुल वहाब, वो अगरचे उसका नाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब है, यहां उन्होंने लिख दिया। तो पता चला खुद घर वालों को भी इस जुल्म पर शर्मिंदगी हुई, और ये लिखने पे मजबूर हुए
شدد بعض اخواننا من المشركين في امر الشرك وضيق دائرة الاسلام, اسلام کا دائرہ ان لوگوں نے تنگ کر دیا اور شدت کی ہے, اور کہا کہ شدت کیا ہے کہ انہوں نے یہ کہا کہ اگر کوئی مجازن بھی اولیاء اللہ کو مددگار مانے تو یہ لوگ مشرک قرار دیتے ہیں. بھائی دوس زمان نے کہا, وہ کہتے ہیں من یتقد ذلک فہو مشرک, جو کہے اللہ کے ولی اللہ کی عطا سے مدد کرتے ہیں کہتے ہیں پھر بھی شرک ہے. بھائی دوس زمان کہنے لگا وہاذا الکلام غیر صحیح, اللہ کے ولیوں کو مجازن مددگار ماننے پر شرک کا فتویٰ غلط ہے. کیوں لکھا ہے؟ کہتا ہے بدر میں فرشتے جب مدد کر گئے تھے کچھ نہیں ہوا تھا, ولی کر جائیں پھر بھی کچھ نہیں ہوگا. ہدیۃ المہدی اس کے اندر اس ظالمانہ فتوے کے لیے اس نے لکھ دیا, اور جس چیز کو شرک بنا کر یہ لوگ پیش کر رہے تھے اس چیز کے لحاظ سے واضح طور پر اس نے یہ بتایا کہ یہ امر جس کو ان لوگوں نے اتنا بڑا ہوا بنا رکھا ہے اور یہ چیز اس کے لحاظ سے بیان کر رہے ہیں اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے, بلکہ یہ ایسی چیز ہے جو انہوں نے اپنے گھر سے بنا رکھی ہے. یہ ابتدا تھی اس مسئلے کی. اب یہ جو شرک کا فتویٰ تھا اس کو کئی وجوہ سے غلط ثابت کیا جا سکتا ہے. پہلے نمبر پر تو یہ ہے, ان لوگوں نے جو معیار الوہیت بنایا ہے وہ غلط ہے. ان لوگوں نے معیار الوہیت بنایا ہے مددگار ہونے کو, دستگیر ہونے کو, داتا ہونے کو, حاجت روا ہونے کو, مشکل کشا ہونے کو. میں کہتا ہوں معیار الوہیت نہیں ہے یہ, کیونکہ جو معیار الوہیت ہو وہ مجازن بھی کسی کو نہیں مل سکتا. جو الوہیت ہے ایک سیکنڈ کے لیے بھی کسی کو نہیں مل سکتی, جبکہ مدد تو رب نے خود اپنے بندوں سے بندوں کی کروائی ہے. گزشتہ عقیدہ توحید سیمینار میں نے آپ کے سامنے وہ درجنوں آیات پڑھی, ایک ہی صرف اللہ کی بھی ہے اور اللہ نے وہ اپنے بندوں کی بھی بنائی ہے, لیکن شرک نہیں ہوا, اللہ کی اپنی ہے, بندوں کو اس نے عطا فرمائی ہے. آپ کو وہ ساری آیات یاد ہوں گی, سی ڈی سنی ہوگی, اور ہر دور ہر صدی میں نے یہ ثابت کیا کہ جو عقیدہ آج ہمارا ہے ہم نے گھڑا نہیں صوفہ سے جل کے آیا ہے. اس سلسلہ میں نے چونکہ وعدہ کیا تھا کہ کچھ آیات مزید پیش کروں گا, گزشتہ سیمینار میں چند پیش کرتا ہوں, پوری کروں گا تو فجر ویسے ہی ہو جائے گا. سب سے پہلے لفظ قوی یہ اللہ کی صفت ہے. سورہ ہود ہے, آیت نمبر 66 ہے, ان ربک ہو القوی العزیز, تیرا رب ہی قوی عزیز ہے. تیرا رب ہی قوی ہے, بولو تیرا رب ہی, تیرا رب ہی کمزورو بولو تیرا رب ہی, تیرا رب ہی آخر تک بولو تیرا رب ہی, تیرا رب ہی. مجھے پتا چل رہا ہے کہ جاگنے کا انداز تمہیں آتا ہے, تیرا رب ہی. اچھا یہ اللہ کی صفت ہے. سورہ نمل آیت نمبر 39, قال افریت من الجن ان آتی کبھی قبل ان تقوم من مقامک. حضرت سلیمان علیہ السلام نے تخت منگوانا تھا, دو مہینے کی مسافت پہ دور تھا. ایک بڑے طاقتور جن نے کہا تمہاری مجلس ختم ہونے سے پہلے لے آؤں گا. کیوں؟ وَإِنِّي عَلَيْهِ لَقَوِيٌّ أَمِينٌ, میں قوی ہوں, میں قوی ہوں, میں لے آؤں گا. ادھر قرآن کہتا ہے رب قوی, ادھر کہتا ہے رب کا جن بھی قوی. اور بڑے مزے کی بات یہ ہے, قال الذي عنده علم من الكتاب, یہ تو کہتا تھا نا جو قوی کہہ رہا ہے اپنے آپ کو مجلس برخاست ہونے سے پہلے, تو حضرت آصف بن برخیہ نے کہا تھا قبل ان يرتد الیک طرفک, آنکھ جھپکنے سے پہلے. تو پتا چلا وہ اس سے بھی قوی. ادھر اللہ کہے میں قوی, ادھر قرآن کا رب کے بندے بھی قوی, تو کیا شرک ہوا؟ نہیں, توحید کا ظہور ہوا کہ جس کے بندے اتنے قوی ہوں وہ رب کتنا قوی ہوگا. یہ لوگ کہتے ہیں توحید کس کا نام ہے, جس کا نام محمد علی ہے وہ کسی چیز کا مالک و مختار نہیں. معاذ اللہ کہیں مجبور اس انداز سے بیان کریں, کہتے ہیں اب توحید کا مزہ آیا. قرآن کہتا ہے توحید یہ ہے رب بھی قوی, رب کا بندہ بھی قوی. شرک نہیں ہوا, توحید ظاہر ہوئی ہے کہ جس رب کے بندے اتنے قوی ہوں اس کی اپنی قوت کا انداز کیا ہوگا. اس کے ساتھ دوسرے نمبر پر ملک اللہ کا اپنا نام ہے,
الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. ملك کون ہے؟ ملک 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 کون ہے؟ اور دوسری طرف قرآن مجید کی متعدد آیات ہیں. سورہ بقرہ ہے آیت نمبر 343 ہے، ان اللہ قد بعث لکم طالوت مالکا، اللہ نے طاوت کو طالوت کو ملک بنایا. رب بھی ملک، طالوت بھی ملک، شرک نہیں ہوا، رب ملک ہے، اس کو کسی نے ملک بنایا نہیں، طالوت ملک ہیں، رب کے بنانے سے ملک ہیں. بات ذہن میں رکھیں لوگوں کو، حضرت داتا گنج بخش اجویری رحمۃ اللہ علیہ کے نام سے بڑی چڑ ہے، کہتے ہیں داتا کیوں کہتے ہو، داتا کیوں کہتے ہو؟ میں کہتا ہوں داتا تو قرآن میں نہیں آیا، ملک تو آیا ہے. ظالموں شرم نہیں آتی ملک عبداللہ کہتے ہوئے، شرم نہیں آتی ملک سلطان کہتے ہوئے، ملک فات کہتے ہوئے. اور ظلم یہ ہے، زندہ کو بھی کہتے ہیں مردہ کو بھی کہتے ہیں. جو لفظ رب نے اپنا بتایا، اپنا نام، اس کو تو انہوں نے استعمال کیا. داتا کا لفظ تو رب نے اپنے لیے استعمال ہی نہیں کیا. یہاں درد ہوتا ہے، وہاں اس کے ترانے پڑتے ہیں اور دن رات جھومتے ہیں نام لے لے کر. تو پتہ چلا رب ذوالجلال کی یہ شان ہے، خالق کائنات جل جلالہ اپنی صفتیں، ان کا مظہر اپنے بندوں کو بنا دیتا ہے جو اس لائق ہوں. فرما میں بھی ملک ملک ہوں، طالوت بھی ملک ہیں، شرک نہیں ہوا، رب خود ملک ہے، طالوت اللہ کے بنانے سے ملک ہیں. اس کے بعد ذوالقوۃ، قوت والا ہونا. رب ذوالجلال نے قرآن مجید برہان رشید میں یہ کہا، ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین، سورہ زاریات آیت نمبر 58 ہے، بے شک اللہ ہی رزاق ہے اور اللہ ہی ذو القوۃ ہے، اللہ ہی رزاق ہے اور اللہ ہی ذو القوۃ ہے. دوسرے مقام پر سورہ تکویر آیت نمبر 19-20، انہ لقول رسول کریم ذی قوۃ عند ذی العرش مکین، اللہ فرماتا ہے یہ قول ہے رسول کریم کا، یہاں رسول کریم حضرت جبریل علیہ السلام کو کہا گیا ہے. وہ جبریل کون ہے؟ وہ ذوالقوت ہے، ذوالقوت ہے، اللہ بھی ذوالقوت ہے اور جبریل بھی ذوالقوت ہے. اب دیکھو یہ لفظ داتا، دستگیر، غریب نواز، حاجت روا، مشکل کشا، اور ذوالقوت کا لفظ، ذوالقوت رب ذوالجلال نے اتنا بڑا لفظ جو ہے وہ بھی اپنے بندوں کو مجازن عطا فرما دیا ہے. جن لوگوں نے کہا تھا قوت والا ہو کر مددگار ہونا یہ معیار الوہیت ہے، ان کے لحاظ سے دونوں آیتوں کو نہیں مانا جا سکے گا، کیونکہ جو معیار الوہیت ہو مجازی نہیں ہوتا، عطائی نہیں ہوتا. جب رب نے عطائی دیا ہے، مجازی بنایا ہے، تو پتا چلا کہ رب ذوالجلال کی شان ہے، الوہیت کسی کو نہیں دیتا. اور دیگر بہت سی شانیں اپنے پاس اپنے لحاظ سے رکھتا ہے، عطائی طور پر بندوں کو بھی عطا فرما دیتا ہے. ایسے ہی عف کا مسئلہ، رب ذوالجلال فرماتا ہے ان اللہ لا عفو غفور، بے شک اللہ عفو والا معاف کرتا ہے. اور سورہ تغابن میں ہے وَإِن تَعْفُوا وَتَصْفَوا وَتَغْفِرُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ، اگر تم معاف کر دو تو رب بھی معاف کرنے والا ہے. قرآن نے ثابت کیا اللہ بھی معاف کرتا ہے اور بندے بھی معاف کرتے ہیں. ایسے ہی ان اللہ غفور الرحیم، اللہ غفور ہے. اور دوسرے مقام پر فرمایا وَتَغْفِرُوا، اگر تم بخش دو تمہارے لیے بہتر ہے، اللہ بھی غفور اور بندے پر بھی، یہ لفظ بولا گیا. ایسے ہی منزل کا لفظ، رب ذوالجلال فرماتا ہے سورہ مومنون آیت نمبر 29 ہے وَقُلْ رَبِّ أَنزِلْنِي مُنزَلًا مُبَارَكًا وَأَنْتَ خَيْرُ الْمُنزِلِينَ، تو منزلین میں سے بہتر ہے. تو پتا چلا کہ منزل اور بھی ہیں، لیکن ان منزلین میں سے سردار جو ہیں وہ منزل یہ ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے. تو اس بنیاد پر بھی رب ذوالجلال نے اپنا وصف مجازی طور پر اپنے بندوں کو عطا فرمایا ہے. ایسے وہاب ہے، رب ہب لی من لدنک رحمہ، رب کے لیے ہے. اور سورہ مریم میں انما انا رسول ربک لاحب لک غلاما زکیہ، یہ حضرت جبریل علیہ السلام کی طرف نسبت کر دی گئی ہے. رب بھی دینے والا ہے اور حضرت جبریل علیہ السلام بھی دینے والے ہیں. ایسی لفظ شکور ہے، واللہ شکور حلیم، اللہ شکور ہے، یعنی شکر کرنے والوں کی قدر کرتا ہے. اور فرمایا انہ کان عبدا شکورا، اور نوح علیہ السلام بھی شکور ہیں، رب بھی شکور ہے، نوح علیہ السلام بھی شکور ہیں، شرک نہیں ہوا، رب شکور اور لحاظ سے ہے اور نوح علیہ السلام شکور اور لحاظ سے ہیں.
ایسے ہی اللہ تعالیٰ فرماتا واللہ یہدی من یشاء الی صراط مستقیم، رب جسے چاہتا ہے اسے سیدھے رستے کی ہدایت دے دیتا ہے. اور دوسرے نمبر پر سورہ شورا میں آیت نمبر 52 میں کہہ دیا وَإِنَّكَ لَتَهْدِي الی صراط مستقیم، میرے محبوب آپ ضرور سیدھے رستے کی ہدایت دینے والے ہو. محتشم سامین حضرات، اب ذرا اس لحاظ سے بھی اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ فتوہ شرک جن بہانوں کی بنیاد پہ لگایا گیا وہ سارے بہانے غلط ہیں. اگر ان کو پیش نظر رکھا جائے گا تو پھر صرف ہم پہ نہیں لگے گا، پھر صفہ والوں پہ بھی لگ جائے گا، کیونکہ صفہ والوں کا ایمان رجسٹرڈ ایمان ہے، اللہ کی طرف سے دیا ہوا اس بنیاد پر جو ان پر لگا کر جھوٹے ثابت ہوئے وہ ہم پر بھی لگا کے جھوٹے ثابت ہوئے. اس میں بھی میرے پاس وہ الفاظ موجود ہیں جن کے اندر تحفۃ المسلم میں یہ اس بات کی وضاحت کر دی گئی کہ کچھ مقامات ایسے ہیں کہ جہاں لوگ تبرک کے لیے حاضری دیتے ہیں اور متبرک مقامات پر جاتے ہیں، کہتے ہیں اس وجہ سے شرک ہو گیا، بے جان چیزیں کیا فائدہ دے سکتی ہیں. تحفۃ المسلم اس میں 76 صفحے پر جو لکھا ہے صحابہ کرام علیہ الرضوان کے بارے میں وَلَا كَانُوا يَقْصُدُونَ الْأَمَاكِنَ الَّتِي صَلَّى فِيهَا أَوْ جَلَسَ فِيهَا لِيَتَبَرَّكُوا بِهَا، کہ صحابہ کبھی اس جگہ پہ نہیں گئے جہاں نبی علیہ السلام نے نماز پڑھی ہو، کبھی برکت کے حصول کے لیے سرکار کی بیٹھنے کی جگہ پہ نہیں گئے. لہٰذا یہ بعد والوں نے گھڑ لیا ہے کہ جہاں بھی سرکار بیٹھے ہیں یہ وہاں چلے جاتے ہیں، غار حرا میں جا بیٹھتے ہیں اور مقامات پہ جا بیٹھتے ہیں. ان لوگوں نے یہ کہا صحابہ کبھی نہیں گئے تبرک لینے کے لیے ان جگہوں پہ جہاں نبی علیہ السلام گئے تھے. تو میں ابھی تمہارے سامنے ثابت کرتا ہوں اس بیس پر جو فتویٰ لگا رہے ہیں یہ بالکل جھوٹ ہے. میرے پاس بخاری کی درجن سے زیادہ حدیثیں ہیں جس میں یہ پتہ چلتا ہے جہاں سرکار نے قدم لگائے ہیں صحابہ برکت کے لیے جا کے بیٹھے ہیں. یہاں پر سب سے پہلے اس چیز کو بخاری شریف سے پیش کرنا چاہتا ہوں. بخاری شریف جلد نمبر 1 صفحہ 115 اور اس کے اندر حدیث شریف موجود ہے جس حدیث شریف میں اس حقیقت کو واضح کر دیا گیا ہے. 424 نمبر حدیث شریف ہے اور اس مقام کے علاوہ دیگر بہت سی جگہوں پر تقریباً بخاری کے 12 مقامات پر یہ حدیث موجود ہے. کتنے مقامات پر؟ سارے بولو، کتنے مقامات پر؟ حدیث شریف یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں جن کا نام عتبان بن مالک ہے. کیا نام ہے؟ کیا نام ہے؟ عتبان بن مالک. ہمارے نبی علیہ السلام کے پاس تشریف لے گئے، حاضر خدمت ہوئے اور محبوب علیہ السلام سے جا کے ایک درخواست کی، کہنے لگے نظر کمزور ہو گئی ہے، ایک روایت میں نابینا ہو گیا ہوں، مسجد گھر سے دور ہے، درمیان میں برساتی نالا ہے، پہلے تو امامت کراتا تھا اب جانا مشکل ہو گیا ہے، میں آپ کے پاس آیا ہوں، میرے محبوب میرے گھر چلو، ایک جگہ نماز پڑھو میں اسے مسجد بنا لوں گا. ایک جگہ نماز پڑھو میں اسے مسجد بنا لوں گا. اب جب نبی علیہ السلام نے یہ بات سنی تو یہ نہیں فرمایا مسجد تو جب میں آیا تھا ساری زمین بن گئی تھی، اب میں قدم لگاؤں گا تم نماز پڑھو گے یا تمہیں میری آئے گی شرک ہو جائے گا میں نہیں جاؤں گا، ایسا نہیں فرمایا. صحابی نے واضح کر دیا کہ دعوت کا مقصد برکت لینا ہے، دعوت کا مقصد تمہارے قدموں سے فائدہ لینا ہے، دعوت کا مقصد قیامت تک کے لوگوں کے لیے خوشبو پھیلانا ہے. ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ان لوگوں سے کتنی زیادہ توحید سمجھتے ہیں اور کتنے بڑے توحید کے لمبردار ہیں. ان کی حقیقت تو وہ تھی جو میں نے بیان کر دی کہ وہ کس وجہ سے ایسی باتیں کرتے ہیں. اب جس وقت میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام حضرت عتبان بن مالک کو ٹائم دے بیٹھے، دینے کے بعد بھی پیغام نہیں بھیجا کہ کینسل کر رہا ہوں تیری نیت خراب ہے. آج یہ ظالم سب کچھ مٹا کے کہتے ہیں ہم سدے ذرائع کے لیے کر رہے ہیں کہ اگر اب شرک نہیں کل ہو جائے گا. میں کہتا ہوں تمہارے سورسز شرک کو سونگنے کے تیز ہیں یا نبوت کے حواس تیز ہیں؟ سدے ذرائع کے کرا پھیرنے والوں اور سدے ذرائع کے بلڈوزر چلانے والوں، میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرما سکتے تھے میں نماز پڑھوں گا عتبان کل تیرے بعد دنیا شرک شروع کر دے گی. وہ مسجد تو بھی چند سالوں تک قائم رہی عتبان بن مالک والی. محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے کینسل نہیں کیا پروگرام کو،
क्या हुआ, अताहो फी मंजिल ही, अर्शों के मेहमान इतवान की कुटिया में तशरीफ ले गया। जाके पूछा क्या अंदाज था मोहब्बत का, ऐना तुहिब्बु अन उसल्लिया लका मिन बैतिका, ऐना तुहिब्बु अन उसल्लिया लका मिन बैतिका, कहां तुझे पसंद है ए इतबान मैं तेरे घर में तेरे लिए नमाज पढ़ू। लफ्ज बड़े काबिले गौर हैं, 12 जगहों पे हदीस है, और मैं जो पेश कर रहा हूं, बाब इजा दाखला बाई तई युसल्ली हैसु यशा और हैसु उमेरा, जहां खुद चाहे या कोई कहे। अब देखो ना शान मेरे महबूब अलैहिस्सलाम की लजपाली वाली कैसी है, रब कहता है फलनुवल्लियन्नका क़िबलतन तरज़ाहा, महबूब रजा तुम्हारी होगी किबला हम बनाएंगे। वो लजपाल आका आ गए करम पे, मेरे उम्मती इशारा तुम्हारा होगा नमाज में पढ़ूंगा, जहां तुझे पसंद है, जिस जगह को तू बरकत दिलवाना चाहता है और जिस जगह को तू मुतबर्रक बनाना चाहता है उधर ही मैं नमाज पढ़ता हूं। तो क्या हुआ, फअशरत लहू इला मकानिन, कहते मैंने एक जगह की तरफ इशारा किया, फकब्बर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सरकार ने तकबीर कही, वसफना खल्फहू फसल्ला रकातैन, सरकार के पीछे हम खड़े हो गए, अगरचे फर्ज नमाज नहीं थी, सरकार ने नफल पढ़ा के भी बरकत अता फरमा दी है। इस जगह हजरत इतबान बिन मालिक खड़े होके दो काम करते हैं, रब की नमाज भी पढ़ते हैं, सरकार की याद भी ताजा करते हैं। कोई शायद ये कहे कि ये तुम कहां से ले आए हो, लफ्जों में वाजे है, लेकिन फतुल बारी की गवाही देख लो, फतुल बारी जिल्द नंबर 2 सफा नंबर 386, उस मकाम पर इस चीज की बाकायदा वजाहत की गई है, और लिखा गया है कि नबी अलैहिस्सलाम को जो दावत दी गई थी तो दावत का मतलब ही क्या था, मतलब क्या था, ये फतुल बारी जिसने हर जगह की वजाहत यहां पे कर दी है। अगली हदीस में ये अल्फाज मौजूद हैं जो हदीस नंबर 425 है, कहने लगे वदित तो या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन्नक तातीनी फतुसल्ली फी बैती फअत्तखिज़हु मुसल्ला, आप मेरे घर आए, मुझे पसंद है, आप नमाज पढ़े, मैं मुसल्ला बना लूंगा। अब मुसल्ला क्यों, फतुल बारी इब्ने हजर अस्कलानी इस बात की वजाहत करते हैं, यह सफा नंबर इसका 682 है, कहते वही नमस्ताजन नबीयो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सरकार ने इस वास्ते कहा था कहां पढ़ूं, लेन्नहु दोयल सलात लितबर्रु के ले यतबर्रा का साहिबुल बैत बे मकान सलात ही, सरकार ने इसलिए पूछा था कि घर वाले ने बनाया इसलिए कि सरकार मुझे बरकत देने के लिए आए, बरकत देने के लिए। महबूब अलैहिस्सलाम की जो जलवा गरी थी इसको इस हदीस से बयान किया गया, और ये सहाबा हैं जो सरकार के कदमों को बरकत समझते हैं, उस जगह नमाज पढ़ने को सवाब समझते हैं, ज्यादा बरकतें लेते हैं। और यहां एक लाका का जो लफ्ज है ना, इसने कई लाख खोल दिए हैं, लाका कौन सा लफ्ज, ऐन तुहिब्बु अन उसल्लिया लाका, ऐन तुहिब्बु अन उसल्लिया लाका, ऐन तुहिब्बु अन उसल्लिया लाका, कहां तुझे पसंद है मैं तेरे लिए नमाज पढ़ूं, लाका के अल्फाज मौजूद हैं। मैं अर्ज करना चाहता हूं ये तो वो महबूब अलैहिस्सलाम हैं जिन्होंने फरमाया था ऐन तुहिब्बु अन उसल्लिया लाका, कहां तुझे पसंद है मैं तेरे लिए नमाज पढ़ूं, क्या इनका ऐलान है, कुल इन सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाह रब्बिल आलमीन, मेरे नबी कह दो नमाज किसके लिए है, नमाज किसके लिए है, नमाज किसके लिए है। और यहां कहते ऐन तुहिब्बु अन उसल्लिया लाका, कहां मैं तेरे लिए नमाज पढ़ूं, लाका तेरे लिए, लाका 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 लाका, तो सरकार तो नमाज रब की पढ़ते हैं और सबको कहते हैं कि रब की पढ़नी है, और यहां कहते हैं कहां तेरे लिए पढ़ूं, वो बुखारी है, बुखारी है, और इसने उन लोगों की मत मारी है। 12 मकामात बुखारी शरीफ के वो अल्फाज, ऐन तुहिब्बु अन उसल्लिया लाका, कहां मैं तेरे लिए नमाज पढ़ू। इस मसले से और भी कई फतवों के दंग खट्टे हो गए, जो कह रहे थे बकरा दाता का है
تو شرک ہو گیا، دمبا غوث کا ہے تو شرک ہو گیا۔ میں نے داتا، یہ بکرا دمبا تو بعد کی بات ہے، سب سے پہلے تو نماز ہے، اور سرکار نماز ہی امتی کے نام کر رہے ہیں۔ اینا تحب ان اصلی لاکا، کہاں تجھے پسند ہے میں تیرے لیے نماز پڑھوں۔ مطلب کیا تھا؟ پر سوچ بھی نہ رکھنا کہ میں بندگی کسی اور کی کروں، میں تو رب کی بندگی کرانے آیا ہوں۔ لیکن میں بتا رہا ہوں کہ لام کا استعمال دو معنی دیتا ہے۔ لام جو کہتے ہو نا شیئن للہ میں، اور جو کہتے ہو کہ یہ کس کے لیے، لشیخ عبد القادر، یہ کس کے لیے، لداتا گنجے بخش، وہ لام استعمال کر کے میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا لام کے اندر دو معنی ہوتے ہیں، ایک ہے عبادت والا پہلو، دوسرا ہے برکت والا پہلو۔ ایک ہے عبادت والا پہلو، دوسرا ہے ثواب والا پہلو۔ فرمایا نیکی کا کام اس کی دو جانبیں ہو سکتی ہیں، بندگی رب کی ہے، اور ثواب رب دیتا ہے، رب لیتا نہیں۔ ثواب کی نیت بندے کے لیے ہے، بندگی رب کی ہے، برکت بندے کے لیے ہے۔ اینا تحب ان اصلی لکا، کہاں پسند ہے تجھے اتبان میں تیرے لیے نماز پڑھوں۔ فرمایا بندگی رب کی کروں گا، برکت تمہیں عطا فرما دوں گا۔ ناک چڑھانے والے، داتا کی دیگوں سے اور چوری چھپ کے کھا جانے والے، ان لوگوں کو سوچنا چاہیے، شرک کے فتوے غلط ہیں۔ یہ دینے والے دیکھیں، یہ لانے والے دمبے، یہ چڑھانے والے بکرے، ان کے سینے میں یہ موجود ہے، بندگی صرف خدا کی ہے، اور داتا صاحب کو ثواب کی ضرورت ہے، یہ محتاج ہے، رب محتاج نہیں ہے۔ لہذا دے کے وہ چیز اپنا مسلک نہیں، وہ بخاری کی حدیث کا مسلک بیان کر رہے ہیں۔ سرکار نے نماز رب کی پڑھی ہے، مگر لاکا اتبان کو کہا ہے کہ عبادت رب کی کرتا جاؤں گا، برکتیں تمہیں دیتا جاؤں گا۔ محتشم سامعین حضرات، اس بات کی وضاحت مزید مجھے ابھی کرنی ہے۔ اس سے آگے بخاری شریف جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 129، حدیث نمبر 483، اس کے اندر بڑی تفصیل سے یہ بات موجود ہے، اور عام صحابی کی بات نہیں، یہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات ہے۔ ہر صحابی ہی آسمان ہدایت کے ستارے ہیں، مگر جن کی میں بات کر رہا ہوں یہ کتنے بڑے لیڈر ہیں صحابہ میں، علم حدیث میں ان کا کتنا بڑا مقام ہے۔ ان کی جو سیرت ہے، جو عقیدہ ہے، اس کو تمہارے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ ان کے بیٹے ہیں حضرت سالم، اور ان کے شاگرد ہیں موسیٰ بن عقبہ، یہ بخاری شریف میں موجود ہے۔ تمہارے سامنے موسیٰ بن عقبہ جو ہیں وہ کہتے، رہی تو سالم ابن عبداللہ یتحرہ اماکن من الطریق فیصلی فیہا، میں نے دیکھا عبداللہ بن عمر کو، موسیٰ بن عقبہ کہتے ہیں میں نے دیکھا سالم بن عبداللہ بن عمر کو جب مکہ شریف سے مدینہ شریف جاتے تھے، یا مدینہ شریف سے مکہ شریف جاتے تھے، وہ ہر جگہ نماز نہیں پڑھتے تھے، ڈھونڈ کے خاص جگہوں پہ نماز پڑھتے تھے۔ چونکہ یہاں پر باب ہی کیا ہے، باب المساجد علی طرق المدینہ و موادی الصلاۃ، مدینہ شریف کے رستوں پر جو مسجدیں ہیں، جو ان لوگوں ظالموں نے ہضم کر دی ہیں، جو مسجدیں ہیں اور نماز کی جگہ، ان کا باب۔ موسیٰ بن عقبہ کہتے ہیں میں نے اپنے استاد محترم حضرت سالم سے پوچھا تھا، نماز کا وقت ہوتا ہے تم سوچ میں پڑ جاتے ہو، کبھی دائیں دیکھتے ہو، کبھی بائیں دیکھتے ہو، اور پھر جا کے سجدہ کرتے ہو، ساری زمین جب پاک ہے تو پھر کہیں بھی سجدہ کر لیا کرو، جا کے سننا کیا جواب دیا حضرت سالم نے، یوں دیے سے دیا جلتا ہے، یوں ایمان سینے سے آگے سینوں کی طرف منتقل ہوتا آیا۔ جس وقت یہ سوال کیا حضرت موسیٰ بن عقبہ نے تو جواب کیا دیا حضرت سالم نے، کہنے لگے میں نے اس واسطے پڑھی ہے نماز، یحدثو ان اباہو کانا یصلی فیہا، سالم کہتے ہیں میں ہر جگہ نہیں پڑھتا، خاص جگہ پہ پڑھتا ہوں، کیوں؟ میں نے اپنے ابا جی عبداللہ بن عمر کو ان جگہوں پہ پڑھتے دیکھا ہے، اور میرے شاگرد جو تم نے مجھ سے سوال کیا تھا، یہ میں نے ان سے بھی سوال کیا تھا، میں نے کہا تھا ساری جگہ پاک ہے تو کہیں نماز پڑھ لیا کرو، تو انہوں نے مجھے یہ جواب دیا تھا، کہنے لگی انہو رأن نبی صلی اللہ علیہ وسلم یصلی فی تلک الامکنا، میں اس لیے نماز پڑھتا ہوں ساری جگہ چھوڑ کے کہ یہاں میرے نبی علیہ السلام نے کبھی نماز پڑھی تھی۔ کتنا بڑا جھوٹ بن باز کا، اور یہ
मोहम्मद बिन साले उसैमीन का, जिन्होंने कहा था कि सहाबा कभी सरकार के कदमों को ढूंढ के नमाज नहीं पढ़ते, उनको तलाश नहीं करते। पता चला सहाबा भी करते रहे, ताबीन भी करते रहे, आज तक उनके मानवी औलाद भी कर रही है, उनके हकीकी बेटे भी कर रहे हैं। ये बात रोज़े रोशन की तरह वाज़े है कि मूसा बिन उकबा अपने उस्ताद का अमल, वो हजरत सालिम अपने अब्बा जी का अमल और हजरत अब्दुल्ला बिन उमर नबी अलैहिस्सलाम का अमल बताकर ये वाज़े कर रहे थे, नमाज हर जगह हो सकती है मगर जहां सरकार के कदम लगे वहां वारे न्यारे होते हैं। अब यहां बात सोचने की है, जिन लोगों ने कहा था कि सिर्फ तीन मस्जिदों की तरफ सफर जायज है, बाकी कहीं जायज नहीं है, कौन सी? मस्जिद हराम, मस्जिद अक्सा और मस्जिद नबी शरीफ। मैं पूछता हूं, मदीने के रास्ते की मस्जिद इनमें से किस नंबर पर है? ना मस्जिद हराम, ना मस्जिद अक्सा और ना ही मस्जिद नबवी। लेकिन फिर भी तमाम परस्तों ने नहीं, हक परस्तों ने कदमों के निशान तलाश करके वहां नमाज पढ़ के बताया है कि सरकार के कदमों की खुशबू सूंघ के नमाज पढ़ने से शिर्क नहीं होता तो ही ताजा होती है। सही बुखारी शरीफ में ये हदीस शरीफ जो मैंने बयान की चार जगह पर है, ये 483 नंबर पर भी है, 1535 नंबर पर भी है, 2336 नंबर पर भी है, 7345 नंबर पर भी है। इतनी जगहों पे ये हदीस शरीफ मौजूद है कि सहाबी रसूल हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो वो नमाज पढ़ने के लिए जगहों को तलाश करते थे और वहां नमाज पढ़ते थे जहां कभी नबी अलैहिस्सलाम का कदम लगा है। बल्कि इससे आगे बड़ी लज्जत की बात है, हैरान रह जाओगे क्या अंदाज था। अब देखो अजम से अरब में बरकत, लोग कहते अरब की हवा मिल जाए तो उसके सदके, ताबे मीर आते सहर गर्दे बियाबाने अरब, गाजाए रूवे कमर दूदे चरागाने अरब। मेरे इमाम ने कहा था अरब के वीराने जो हैं बंजर जमीने, उनसे गुबार उड़े तो सूरज पाउडर लगा लेता है, चांद सुर्खी लगा लेता है। जिसके कांटों में इतना हुस्न है फूलों में कितना होगा। अरब में बरकत, फिर अरब से हरम में बरकत, हरम से फिर तुम कहते हो अब मस्जिद हराम आ गई उसमें बरकत, फिर मस्जिद हराम से अंदर, फिर वो दरमियान में काबे में बरकत। सोचने की बात है जब काबे में कोई पहुंच जाए तो अब कोई कसर बाकी रह गई? काबे में जब पहुंच गया बंदा तो कोई कसर बाकी नहीं रही, लेकिन कुर्बान जाऊं अब्दुल्ला बिन उमर पे, उन्होंने काबर में जाके भी नक्शे पाक को तलाश किया है। काबे में पहुंचकर वहां पर भी उन्होंने नक्शे पाक तलाश किया है। ये बुखारी शरीफ जिल्द नंबर 1 है और हदीस नंबर 506 है, सफा नंबर 133 है, जिसमें अब काबे के अंदर जहां भी पढ़ते पढ़ लेते, मगर वो कहता काबा सारा ही काबा है, मगर जहां नबी अलैहिस्सलाम के कदम लगे हैं वो काबे में भी एक काबा है। ये देख लो, झूठ नहीं सच है, सही बुखारी शरीफ है। मेरे नबी अलैहिस्सलाम जब फतह मक्का के मौका पर दाखिल हुए, हजरत अब्दुल्ला बिन उमर अंदर नहीं दाखिल हो सके, दौड़ के गए मगर दरवाजा बंद हो गया। जब नबी अलैहिस्सलाम बाहर निकले, इन्होंने पूछा अंदर जो साथ थे, बताओ सरकार ने कहां नमाज पढ़ी? सरकार के साथ उसामा बिन जैद थे, उस्मान बिन तला थे, हजरत बिलाल थे। क्या बड़े बड़े सिरदार पीछे रह गए, बिलाल अंदर साथ चले गए। अब अब्दुल्ला बिन उमर हजरत उमर का बेटा पीछे रह गया, हबशी गुलाम अंदर चला गया, दरवाजा बंद हो गया। जब बाहर निकले नबी अलैहिस्सलाम तो हजरत अब्दुल्ला बिन उमर ने कहा चलो गया नहीं, जगह तो वही है, मैं पूछता हूं कि महबूब ने कहां नमाज पढ़ी है, कहां नमाज पढ़ी? फरमाते हैं मुझे बताया गया कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूंकि 6 सतून थे, दरवाजे से दाखिल हुए, सामने की दीवार की तरफ गए, सतूनों की पहली लाइन क्रॉस कर गए, उससे आगे जो दूसरी लाइन थी, अब काबे की दीवार तक तकरीबन जो है वो फासला जो रह गया था वो थोड़ा सा फासला था, 2.5 गज का तकरीबन फासला था। 2 सतून दाईं तरफ से अगली दीवार के, 1 बाईं तरफ के था, दरवाजा पुश्त पे था, दीवार सामने थी। अब ये नोट कर लिया अंदर वालों ने कि सरकार ने नमाज कहां पढ़ी है। देखना हजरत अब्दुल्ला बिन उमर जब भी काबे में दाखिल होते हैं तो काबे में दाखिल होकर क्या ढूंढते हैं?
अगर ये बरेलवियत है तो ये तो वहां से चल के आई है। ओ ताने देने वालों, ये बरेलवियत है तो ये तो वहां से चल के आई है। अब्दुल्ला बिन उमर पत्थरों के साथ मानूस हो गए, पत्थरों के साथ मानूस हो गए। काबे के लिहाज से तो सारे ही थे, मगर एक जगह क्यों हो गए? काबा तो सारा काबा था, मगर जहां सरकार के कदम लगे वहां क्यों गए? कहते हैं हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला ने जाल अल बाबा केवल ज़हरी ही फमशा हत्त यकून बैन हुआ बैन अल जिदार लजी करीब मिन सलासत अज़रो, तीन गज का तकरीबन तीन हाथ का फर्क बाज रह गया। सल्ला, फिर नमाज पढ़ी। क्यों? यतवक्खल मकान अल्लजी अल्लजी अखबर भी बिलाल अन्न नबी सल्ला फी है। कहते हैं तलाश करके इरादा करके उस जगह पढ़ता हूं जहां बिलाल ने बताया था कि सरकार ने पढ़ी है। काबा शिर्क तोड़ने वाला, बुतों से शिर्क होता है, महबूब की यादगार से शिर्क नहीं होता। बुतों से शिर्क होता है, बुतों से शिर्क होता है। सोचो तो सही, काबे के अंदर कोई कमी रह गई है बरकत की? जहां भी चाहते पढ़ते, लेकिन कहा जहां सरकार ने पढ़ी। यतवक्खल मकान, इरादा करते थे उस मकान का। अल्लजी अखबरहु बिही बिलाल, जिसके बारे में हजरत बिलाल ने कहा था अन्न नबी सल्लम सल्ला फी है, कि सरकार ने इस जगह पढ़ी है तो मैं उस जगह पढ़ूंगा। सारे शिर्क के फतवे कुंद हो गए, और वो बीमार डॉक्टर नालायक जो एक मिली भगत से लोगों से सवाल करवा के कहता है, देखो सिख कह रहा है हम वो लेटी हुई को खड़ी हुई को पूजते हैं, तुम लेटी हुई को पूजते हो। मत मारी गई, लगता है चेहरे को देखकर जहन्नम से फेरा लेके निकाला गया है। उसने बाकायदा, और यहां कुछ लोगों ने हिंदुओं की तरफ से मुस्लिम की नाम फरियाद छाया की हुई है, मैं कहता हूं वो फरियाद कुफर के चेलों की हो सकती है और उनके लिए हो सकती है, कभी मुसलमान के लिहाज से वो जुमले नहीं बोले जा सकते जो उस फरियाद में लिखे गए हैं। अब यहां पर देख लो वो अंदाज, जिस जगह पे हजरत बिलाल अब्दुल्ला बिन उमर कहते मैंने जाके नमाज पढ़ी। अगर मामला ऐसा था कि कोई फायदा नहीं होता तो क्यों वहां पढ़ते थे? मामला अगर ऐसा था कि वहां पढ़ने से ईमान टूट जाता है तो क्यों पढ़ते थे? अगर बुत परस्ती के साथ मुशाबत देनी है मुसलमानों की तो यहां फिर कमी कौन सी रह गई है? ये पत्थर है जिनको इब्ने उमर ने तलाश किया है, सजदा रब को किया है, याद नबी को किया है, और ये वाजे कर दिया है सैयद आलम नूर मुजस्सम शफी मुआज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों की जगह को बरकत के लिए ढूंढ के। और बैठने नहीं, नमाज पढ़ना, यह भी सहाबा का तरीका है। कहां गई उनकी सोच जो कह रहे थे कि सहाबा कभी नहीं गए? सहाबा तो गए, सहाबा ने पढ़ी है। और कहां गई उस कमीने डॉक्टर की सोच जिसने बलियों के मजारात को और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मजार शरीफ को इस तरह कह दिया और बुत प्रस्तों के बुतों के साथ तशबीह दी है? ये देखो हमने ये दीन घड़ा नहीं, ये सहाबा से चल के आया है। यहां पर ये अंदाज मुसनद इमाम अहमद बिन हंबल, वो भी निकाल लाओ, मेरे इमाम बुखारी की अलदबल मुफरद निकाल के ले आओ, वफाउल वफा ले आओ, जिसमें ये पता चलेगा कि सहाबा ढूंढ के कदमों को मेरे नबी अलैहिस्सलाम के नक्शे पा को गए हैं और जाके नमाजें पढ़ी हैं, दुआएं मांगी हैं, जगहों में बैठ के समझा है मुश्किल हल होगी, हाजत रवा भी माना है, मुश्किल कुशा भी माना है। किस जगह? वो मस्जिद अल फतह जो जबले सला पर है, खंदक के आसार। उस मस्जिद फतह के बारे में हजरत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने अलदबुल मुफरद में ये लिखा, ये मुसनद इमाम अहमद है और अलदबुल मुफरद ये मेरे पास मौजूद है, जिसके अंदर इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने इस चीज को वाज़े किया है। ये सफा नंबर 558 है और 557 है। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन काब कहते हैं समीअ तो जाबिर बिन अब्दुल्लाह यकूल, मैंने हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह को सुना, वो कह रहे थे दा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फी हाज़ल मस्जिद,
اے فی مسجد الفتح، کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مسجد فتح میں دعا فرمائی تھی، کس دن؟ یوم الاثنین پیر کے دن، و یوم الثلاثاء منگل کے دن، و یوم الاربعاء بدھ کے دن، فاستجیب لہ بین الصلاتین من یوم الاربعاء، منگل کا دن گزر گیا، بدھ کا دن آیا، دو نمازوں کے درمیانی وقفے میں سرکار دعا مانگ رہے تھے، رب نے دعا کو قبول کر لیا ہے۔ اچھا، اب یہاں پر حضرت جابر کہتے ہیں، یہ عقیدہ میں بیان کرنا چاہتا ہوں، حضرت جابر جو تمہارے سامنے واضح کرتے ہیں، یہ پہلے نمبر پہ بخاری ہے، دوسرے نمبر پہ مسند امام احمد ہے، ان کے اندر یہ حدیث شریف موجود ہے، اور اس کے ساتھ ہی یہ الوفا جو سمودی کی ہے، اس کی تیسری جلد چوتھی جلد کے اندر، الوفا بے اخبار دار المصطفیٰ کے اندر یہ ساری چیزیں موجود ہیں، اور سند کی پوری گارنٹی ہے، پورے سکہ راویوں کے ساتھ محدثین نے اس کو تسلیم کیا ہے۔ اگلا جملہ بولوں گا، اے سی کے بغیر ہی سینہ ٹھنڈا ہو جائے گا۔ کیا جملہ ہے! جس نے شرک کے بیپاریوں کے سارے رسیاں توڑ دی، شرک کے بیپاریوں اور صداکروں کے سارے منصوبے پھیل کر دیے، کیسے؟ حضرت جابر کہتے، فلم ینزل بی امر مہم غائز، جب بھی مجھ پر کوئی مشکل وقت آتا ہے، جب بھی مجھ پر کوئی مشکل، کون کہتے ہیں؟ حضرت، سارے بولو حضرت، حضرت جابر کہتے ہیں، جب بھی کوئی مجھ پہ مشکل وقت آتا ہے، الا توخیت تلک الساعت فدعوت اللہ فیہ بین الصلاتین یوم الاربعاء، سارے مسئلے گیارہویں بارہویں بل حل ہو گئے۔ رب ہر ایک کی سنتا، ہر جگہ سے سنتا، لیکن حضرت جابر کہتے ہیں، جب بھی کوئی مشکل وقت آتا ہے میں مسجد فتح میں جاتا ہوں۔ کس دن؟ فرما بدھ والے دن۔ وہ سارے دن خدا کے ہیں، حضرت جابر جاتے ہیں بدھ والے دن، اور ساری گھڑیاں خدا کی ہیں۔ حضرت جابر مانگتے ہیں اس وقت جب سرکار نے مانگی تھی، اور ساری زمین خدا کی ہے۔ حضرت جابر وہاں بیٹھتے ہیں جہاں سرکار بیٹھے تھے، نام جگہ وقت کا تعین سب کچھ ہو گیا، اور جاتے کب ہیں؟ جب مشکل ہوتی ہے۔ تو اس توحید پرست کو رب بھولا ہوا تھا؟ نہیں، یاد تھا۔ کیوں گئے چھوڑ کے مسجد نبوی کو فتح کی طرف؟ کیوں گئے چھوڑ کے مسجد حرام کو فتح کی طرف؟ اور کیوں گئے مشکل کے وقت؟ آسانی کے وقت چلے جاتے، اور ایک مشکل کے وقت یا دو کے وقت؟ نہیں، حسر کیا۔ فلم ینزل بی الا، کلمات حسر ہے، اگر سو مشکل آئی ہے تو میں سو بار گیا، ہزار آئی ہے تو میں نے ایک بار بھی ناگا نہیں کیا، ہزار بار گیا۔ تو کیا جا کے کیا ہے؟ کہتے ہیں، توخیت تلک الساعہ، اس لمحے کا میں نے ارادہ کیا، فدعوت اللہ فیہ، میں نے اس مسجد میں بیٹھ کے دعا مانگی، بین الصلاتین، دو نمازوں کے درمیان، یوم الاربعاء بدھ والے دن، فی تلک سا، اسی گھڑی میں کیا ہوا؟ الا عرفت الاجابت، جو مشکل ہوتی تھی دعا مانگتا تھا، ہاتھ نیچے کرنے سے پہلے قبول ہو جاتی تھی۔ سن لو، صحیح بخاری، یہ صحیح بخاری ہے، اس کے اندر یہ کہہ رہے تھے ان کے امام، چھوٹے موٹے کیڑے مکوڑوں کی تو ہم بات ہی نہیں کرتے، وہ بڑے جن پر ان کو ناز ہے، ہم ان کا جھوٹ بیان کر رہے ہیں، کہ کہتے تھے صحابہ نے کبھی ارادہ ہی نہیں کیا متبرک جگہوں کا، کبھی بیٹھے ہی نہیں، تو کیا حضرت جابر صحابی نہیں؟ اور کیا سند صحیح ثابت نہیں؟ یہ دیکھو سند کتنی مضبوط سند ہے، جس پر راویوں نے باقاعدہ مور لگائی ہے محدثین نے، اور یہاں پر یہ لکھا امام احمد بن حنبل کی یہ جو مسند ہے، اس کے اندر کہتے ہیں، فعارف الاجابتا، ہاتھ اوپر کرتا ہوں، نیچے کرنے سے پہلے پتا چلتا ہے دعا قبول ہو گئی ہے۔ سمہودی کی یہ بات
उन्होंने ये लिखा है, वरवीना और वीना फी मुसनद अहमद बेरिजाल सिकात से कारावियों से यह रवायत किया गया हजरत जाबिर से। कैसा कहते हैं, फलम यनजिल भी अमर मुहिम गलीजुन इल्ला तवक्खैत तिल्क साह फअदु फीहा, जब भी मुश्किल आती है मैं वहां चला जाता हूं, उस जगह पे बैठ के दुआ मांगता हूं तो रब हाथ नीचे करने से पहले कबूल फरमा लेता है। अगर पत्थरों के साथ जो प्यार है ये बुत परस्तों के साथ मुनासिबत है तो जाबिर को कैसे बचाओगे? हजरत जाबिर यकीनन बचे हुए हैं, तो हम भी बचे हुए हैं, इन लोगों के फतवों की जद में नहीं आएंगे। और ये वाजे कर दिया है सहाबा किराम अलैहिम रिदवान ने कि नबी अलैहिस्सलाम जहां बैठ जाते हैं अल्लाह वहां बरकतों के गुलशन आबाद कर देता है। इन्होंने जिस मफहूम की बुनियाद पर वो फतवा लगाया है आयात का, वो मफहूम भी इनके फतवे का इनकार करता है और आयात के तराजिम भी उनके फतवे का इनकार करते हैं। और इसके बाद मुतअद्दद दलायल इस सिलसिला के मौजूद हैं जो उस फतवे का इनकार कर रहे हैं। मैं इख्तसार के पेश नजर अब वो तमाम बहस जो है वाइंड अप कर रहा हूं, इंशाल्लाह आइंदा सेमिनार के अंदर उसकी मजीद तफसीलात को बयान कर दिया जाएगा। लेकिन ये बात जिसको वो डॉक्टर नालायक बयान करता है, कहता है कि 25 आयात हैं जिससे वसीले की नफी होती है, 25 आयात, और फिर औलिया और अंबिया अलैहिस्सलाम की कब्रों को बुतों के साथ तशबीह देता है। उस कवाम निकालने के लिए चंद बातें मैं रिकॉर्ड पे जरूर लाना चाहता हूं, उसकी आवाज तुम्हारे सामने पेश की जाती है और साथ ही उसका वो जवाब जो जवाब कुरान मजीद में मौजूद है और जो जवाब सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में मौजूद। समझने में कुछ गलती होगी तो आप सीधा कर लेना। भाई साहब ने पूछा कि बुत परस्ती गलत है, उनके मजहब में भी गलत है, हमारे मजहब में भी गलत है, आप बुत को उल्टा पूजो या सीधा पूजो तो मजहब को पूजना सही है क्या नहीं, वो आपका सवाल था। मजार पे जाना सही है क्या गलत है? भाई साहब ने बहुत अच्छा सवाल पूछा, बहुत अच्छा। आपने ये लफ्ज अपने कानों से सुने और इसके साथ ही उसका ये कहना जो अगले जुमलों में मौजूद है कि अकीदा तवस्सुल के खिलाफ 25 आयात मौजूद हैं और ये जितनी भी उसने गुफ्तगू की है, इसके लिहाज से मैं ये बताना चाहता हूं कि पूरे कुरान मजीद में एक मकाम भी ऐसा नहीं है कि जहां किसी वली के मजार पे जाने वाले को, फातिहा पढ़ने वाले को, दुआ मांगने वाले को रब्बुल जलाल ने उसको मुशरिक कहा हो और उस पर शिर्क का फतवा लगाया गया हो। याद रखना, ये इस हदीयतुल महदी के अंदर भी इन्होंने कहा है कि एक होती है दुआए लुगवी और दूसरी होती है दुआए शरी। दुआए शरी है किसी को पूजना और दुआए लुगवी है किसी को आवाज देना। आले सुन्नत व जमात का यह अकीदा है कि हम पुकारते हैं हमारे नबी अलैहिस्सलाम सुन लेते हैं, आवाज देते हैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुन लेते हैं। कुरान मजीद कुरान रशीद में जहां पर दावत को मुस्तरद किया गया और दावत को अल्लाह ताला ने मुशरिकीन का अमल कहा तो उससे मुराद परस्तश है, पूजा है, उससे मुराद पुकारना नहीं है। और जिन आयात में पुकारना है उनमें पहले वाजे तौर पर यह अकीदा मुस्तफा था उन लोगों का कि वो इला मान चुके थे और इला मानने के बाद अपने बुतों को पुकार रहे थे, या वो ईसाई जो हैं अपने अकीदे के मुताबिक वो जो शिर्क कर चुके थे उनको इला मान के उसके बाद उनको आवाज दे रहे थे। पूरे कुरान मजीद में एक आयत भी ऐसी नहीं है कि जो बंदा किसी वली या नबी को माबूद नहीं मानता, इला नहीं मानता, इला का बंदा मानता है और फिर उन्हें मदद के लिए पुकारता है, इस पुकारने को कुरान ने जुर्म कहा हो, एक भी आयत ऐसी मौजूद नहीं है, एक भी लफ्ज ऐसा मौजूद नहीं है। वो 25 आयात का कह रहा है, मैं बता रहा हूं कुरान मजीद कुरान रशीद में रब्बुल जलाल ने ये वाजे किया है कि हमने अल्लाह वालों को मदद करने का, शफात करने का, सिफारिश करने का, वसीला बनने का मालिक बना दिया है। इस सिलसिला में कुरान मजीद बुरहान रशीद की वो आयत करीमा जिसके अंदर रब्बुल जलाल ने
سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے لحاظ سے یہ فرمایا قل لا املک لکم نفع ولا ضر. میں نے پچھلے اجتماع میں اس کی مختصر سی وضاحت کی تھی، آج اس کو واضح کرنا چاہتا ہوں. والذین تدعون من دونہ ما یملکون من قطمیر، فرمایا جن کو وہ اللہ کے سوا پوچھتے ہیں وہ تو کھجور کے چھلکے جتنے بھی مالک نہیں ہوتے، لیکن جہاں تک اپنوں کی بات ہے، جہاں تک ایمان والوں کا تعلق ہے، ہمارے نبی علیہ السلام کا مقام تو اپنی جگہ رہ گیا. قرآن مجید نے عام مومنوں کو بھی معاشر میں فائدہ دینے والا بتایا ہے. سن لو، سورہ نساء ہے، آیت نمبر 11 ہے. اللہ ارشاد فرماتا ہے آباؤکم وابناؤکم لا تدرون ایہم اقرب لکم نفعا، تمہارے آبا اور تمہارے بیٹے یہ نہیں جانتے کہ تم میں سے تمہارے لیے کون زیادہ نفع دینے والا ہے. اب یہاں پر قرآن نے آبا کو بھی نفع دینے والا کہا اور اولاد کو بھی نفع دینے والا کہا. سب سے پہلی تفسیر حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس تفسیر کو بیان کیا، اور ابن جریر جامع البیان میں جلد نمبر 3 اور 374 صفحے پر اس بات کی وضاحت کرتے ہیں. فرمانے لگے اتباؤکم للہ من الآباء والابناء ارفعکم درجۃ یوم القیامہ لأن اللہ سبحانہ یشفع المؤمنین فی بعض. فرما رب ذوالجلال نے ان کا جو فائدہ بیان کیا ہے وہ فائدہ صرف دنیا ہی میں نہیں آخرت میں بھی بیان کیا ہے، چونکہ سفارش قبول ہوگی، کسی دادے کی پوتے کے بارے میں ہو جائے گی، کسی پوتے کے دادے کے بارے میں ہو جائے گی. قرآن تو یہ بیان کر رہا ہے کہ عام مومن بھی قیامت کے دن رب کے اذن سے مشکل کشائی کرنے والا ہے، حاجت روائی کرنے والا ہے. تو جن کے غلام یہ شان رکھتے ہیں ان کی اپنی شان کتنی زیادہ ہوگی. اس واسطے رب ذوالجلال نے غیروں کے لیے کہہ دیا والذین تدعون من دونی ما یملکون من قطمیر، اور جو بت پرستوں کے ہیں وہ تو قطمیر کے بھی مالک نہیں ہیں. ولا یملک الذین یدعون من دونی شفاعت الا من شاہد بالحق وهم یعلمون. اختصار ہے، رب ذوالجلال فرماتا ہے مشرک جن کو پوچھتے ہیں وہ مالک نہیں شفاعت کے، وہ مالک نہیں وسیلے کے، وہ مالک نہیں مدد کے. فرما جن کو مومن بلاتے ہیں وہ مدد کے مالک ہیں. اس واسطے کہ واضح طور پر یہاں بھی ابن جریر نے یہ لکھا ہے فاسبت جل ثناؤہ للملائکہ وعیسیٰ وعزیر ما نفعہ عن الالہہ. جو بتوں سے رب نے نفی کی ہے اپنوں کے لیے اس کو ثابت کیا ہے. تو دو طریقے ہیں، یا تو استثناء متصل ہے یا منفصل ہے. اگر اللہ میں استثناء متصل ہے تو پھر من دونے ہی میں رب نے سب کو شامل کیا. جن سچوں کو کوئی جھوٹا بندگی کرنا شروع کر دے ان کو بھی اور بتوں کو بھی، مگر فوراً اللہ کے بعد بتوں کو سائڈ پہ کر دیا، اپنوں کو سائڈ پہ کر دیا. اور استثناء منقطع ہونے کی صورت میں اللہ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو من دونے میں شامل ہی نہیں کیا، بلکہ ان کو علیحدہ بیان کر کے رب نے واضح کیا ہے کافروں کا کوئی مددگار نہیں، اللہ نے مومنوں کے مددگار بنائے ہیں. عام مومن کی تو یہ شان ہے، لیکن ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا مقام و مرتبہ، سرکار کی قبر مبارک، سرکار کی ذات تو ذات رہ گئی، قبر مبارک کو رب ذوالجلال نے اتنی بڑی شان عطا فرمائی ہے. میں اس کا تذکرہ کرتے ہوئے اب اپنی حدیث کو ختم کر رہا ہوں. سیرت نبویہ ابن ہشام جلد نمبر 4 246 صفحہ، البدایہ جلد نمبر 5 293 صفحہ، ندرۃ النعیم جلد نمبر 1 405 صفحہ، ان سب کے اندر یہ حدیث موجود ہے کہ حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں اپنا نذرانہ پیش کر رہے تھے تو کیا بولا تھا، فبورکتا یا قبر الرسول، فبورکتا یا قبر الرسول بلاد سوا فی ہر رشید المسدد. اے میرے نبی علیہ السلام کی قبر، تجھے تو برکت دی گئی تھی، جس شہر میں برکت قبر بنی ہے رب نے پورے شہر کو برکت عطا فرما دی ہے. یہاں پر یہ میرے سامنے روض الانف ہے اور ندرۃ النعیم اور سیرت ابن ہشام، سب کے اندر اس میں تفصیل سے لکھا گیا ہے.
और ये नदरत नईम जो 32 डॉक्टर हैं सऊदी हुकूमत के सकालर, जिन्होंने मिलकर ये किताब लिखी है और कई जिल्दों पर है। इसके अंदर ये सीरत नबविया जिल्द नंबर 1 सफा 405 पर लिखा है, फबूरिकता या कब्र रसूल, या सीरत इब्न हिशाम, ए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कबर, जिनकी कबर को या से पुकारना सहाबा का अकीदा हो, हसान का अकीदा हो, उनकी जात को या से पुकारना भी सहाबा का अकीदा है। फाबू रेखता या कबर रसूल, नबी अलैहिस्सलाम की कबर को भी या से निदा की और उसको वाजे कर दिया। और साथ यहां तक इस मकाम पे मौजूद है कि हजरत अबू सुफियान बिन हारिस बिन अब्दुल मुत्तलिब, हमारे नबी अलैहिस्सलाम के चचाजाद भाई, ये वो अबू सुफियान है, जब हमारे नबी अलैहिस्सलाम का विसाल हुआ तो क्या कहते हैं, अल बिदाया में जिल्द 5 सफा 295 और रौदुल उन्फ जिल्द 4 सफा 275 पर ये लिखा है, हजरत फातिमा को दिलासा देते हुए उन्होंने कहा था, आज जाएं वहां पर तो वो कहते हैं, माजालिम यहां क्या पड़ा हुआ है, यहां के लेने आए, सहाबा का अकीदा क्या है। इस मकाम पर कहने लगे, आ फातिमो इन जजाते फजा का औजरुन व इल्लम तजई जा का सबीलू, ए फातिमा अगर तुम घबराहट में कुछ इजहार कर लो तो माजूरी है, और अगर ना भी करो तो कोई बात नहीं। क्यों? कहते हैं, फकब्रो अभी के सैयदो कुल्ले कब्रें, फरमा वो और हैं जिनकी कब्रें मर जाती हैं, कब्रो अभी के सैयदो कुल्ले कब्रें, अल्लाह ने तुम्हारे अब्बा जी की कब्र को भी कब्रों का सिरदार बनाया है। मोहतरम सामिन हजरात, अब बातें सिर्फ दो इस वक्त बयान करने रह गई हैं। इन लोगों ने जिन बुनियादों पर शिर्क का फतवा हम पे लगाया, अगर ये अपने घर की खबर लें तो सब कुछ इनके घर से बरामद है। इस फितने का सबसे बड़ा बानी तो इब्ने तैमिया है, पता जब वो मरा था तो क्या हुआ था, अल बिदाया जिल्द नंबर 14 सफा नंबर 522 552 और 553 उसके अंदर ये बात लिखी हुई है, ये उसके मरने का जिक्र अल बिदाया के अंदर उसके शागिर्द ने लिखा। अब बड़ा मोतबार है उसके लिहाज से, जो लिखा है देख के लिखा है, हम वो कुछ नहीं करते जो कुछ ये करते हैं, इल्जाम सारा हमारे सर पे धरते हैं। देख लो लिखा है, जब मर गया इब्ने तैमिया जाला सा जमात उन इंदहु कबल गुसल, गुसल से पहले एक जमात पास बैठ गई, वह कारा उल कुरान और खत्म पड़ा, वह तबर्रकू बिरोयत ही, देख के दीदार करके बरकत पाई, तबर्रकू बिरोयत ही वह तकबील ही, सिर्फ आंखों से ज्यारत नहीं की अपने होंठों से चूमा भी है। अभी गुसल भी नहीं दिया गया, अगरचे नहुसे तो गुसल के बाद भी वैसे ही होगी, लेकिन अभी गुसल नहीं दिया गया, खत्म भी पड़ा गया और उसकी रोयत से तकबील से तबर्रुक हासिल किया गया। तबर्रुक होना ना होना वो अलहदा मसला है, मुझे उसकी वजाहत की जरूरत नहीं, मगर यहां रब ने इसलिए यह करवाया कि जो हक का इनकार करे रब उसके घर से दिखा के छोड़ता है। देखो अबू जाल ने कितनी नाक चढ़ाई थी इस्लाम से, अल्लाह ने इकरिमा को कलमा पढ़ा के छोड़ा है। इर्द गिर्द से ऐसा हो जाता है, तबर्रक भी रोया थी वो तकबील, सुम्मन सरफू सारे चूम के उसको वापस हट गए, सुम हादरा जमात मिन निसा, फिर औरतें आ गई, फाफाल ना मिसला जालिक, उन्होंने भी चूमा, फाफाल ना मिसला जालिका, और जिन वजूहात पर तुमने मुशरक हमें बनाया था वो तो घर से निकल आए, चूमने ना दो सरकार के मुतबर्रक मकामात को भी चूमने ना दो, और चूमने पे आओ तो मुनकरे तबर्रकात को भी चूम जाओ। और चलो मर्द चूम लेते, औरतों का क्या बनता था हक, पूछना है इनसे क्यों औरतों ने ऐसा किया, और फिर उसको जो गुसल दिया गया जो पानी बचा उसका क्या हुआ। ये लिखा है 553 सफे पर, सारे बा जमात उन अलमा अल्लजी फादुला मिन गुसले ही, फादाला मिन गुसले ही, जो गुसल से बचा था वो पानी पी गए। गुलों पर हमें कहते हैं, सोचने की बात है, इनसे पूछो तो सही, पानी पी गए, वक्त ऐसा मजमात उन बकैया था सिद्ध अल्लाह जी वोसेला भी, जिन पत्तों से गुसल दिया गया था वो बांट के खा गए।
अजीब बात है, हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और, शिरक का फतवा लगाना हो तो सरकार का तबर्रुक भी हराम, और अपने घर की बात हो, अपने लीडर का कद बढ़ाना हो कि कितनी दुनिया थी, मोहब्बत कितनी थी, यह साबित करना हो कि जेलों में वैसे ही डाला गया मोहब्बत बड़ी थी, तो फिर यह बोला जा रहा है। और फिर क्या हुआ, कहते खोते मत लहू खत्मात उन कसीरा, बहुत खत्म किए गए, बहुत खत्म। फिर वह ये क्या हुआ, कहते हैं तरब दद नास इला कब्री अयामन कसीरा ले लू नहारा यबी तू ना इंद हुआ युस भी हूं ना, सुबह शाम डेरे लगा के कब्र के पास बैठ गए। मैं कहता हूं उस डॉक्टर नालायक को कि कहो उन सिखों से जिनको जवाब देते हो कि इब्ने तैमिया है कि जिसको हमने बुद्ध की तरह पूजा है, वो इब्ने तैमिया है और लिखने वाला इब्ने कसीर है कि वहां लेटे हुए बुद्ध को चूम रहे थे और मुर्दा को चाट रहे थे और उसके पानी को चूस रहे थे और पत्तों को चबा रहे थे। मत मारी जाए तो सब कुछ भूल जाता है। करोड़ों सलाम हो सुन्नी तेरे सीने को, तुझे भूलना नहीं पड़ा, तुझे सारा दीन याद है। टाइम थोड़ा है, टाइम थोड़ा है, क्योंकि इंशाल्लाह तौहीद पर अभी बड़े सेमिनार मुनक्किद होंगे। हमने दूसरा लिखा, उनकी नींदे हराम होगी कि अभी पहले का कर्ज बाकी था, अब दूसरा आ गया, हमने दूसरा लिख के बताया, इंशाल्लाह तीसरा भी होगा और इंशाल्लाह चौथा भी होगा। हमारे रब की तौहीद हम अपने रब की बयान करते, इनका हमसे क्या झगड़ते हैं, हमसे नहीं, इंशाल्लाह हक होगा, बयान जाहिर होगा। और जो बयान हो चुका है, पहला तो कर्ज था, ये दूसरी किस्त कर्ज की हो गई है। सूरज मगरब से निकल सकता है और इसका कोई जवाब नहीं दे सकता इंशाल्लाह। अब एक बात एक दूसरे पहलू की भी है, दो कौमों की दौड़ लगी हुई है फंड लेने के लिए, एक उनको कहते हम तुम्हारे हैं, दूसरा कहते हम तुम्हारे हैं, और फिर आपस में दूसरे के खिलाफ किताबें लिखते हैं। ये जहाने दीदा जस्टिस तकी उस्मानी की किताब बड़ी मोटी है, इसमें उसने अपने अकाबिर की शानें बयान की हैं। गुजारा हमारे मजहब के गैर किसी का भी नहीं होता, कोई सामने मान जाए, कोई छुप छुप के मान, देखो ना गैर मुकल्लद इमाम आजम को गालियां देते हैं, फतवा दें तो कहते हैं तातार खानियों में लिखा हुआ है, दोपहर कहते हैं काजी खान में है। मैं पूछता हूं बुखारी क्यों नहीं याद आई, आयत क्यों नहीं याद आई। अब वहां फनस गए तो इमाम आजम ने निकाला, हमारे अकीदे के बगैर इनकी कुछ भी नहीं चल सकता। अब देख लो यहां पर इसने ये लिखा, कहता है कि जिस वक्त हम ननोता पहुंचकर सबसे पहले हजरत मौलाना मोहम्मद याकूब साहब ननोतवी कुद्दस सिर्रहू के मजार पर पहुंचे, ये उसने कहा है, मैं नहीं कह रहा, कहता आपकी वफात का यह वाकया भी हजरत वाले साहब ने ही सुनाया था कि देवबंद के अतराफ में हैजे का वबा का आगाज हो रहा था, अभी आया नहीं था, आगाज हो रहा था। हजरत मौलाना को इस बारे में कोई कशफ हो गया कि आज आएगा, गैब की खबर, आपने देवबंद में ऐलान करवा दिया कि हैजे की शदीद वबा घर घर फैलने वाली है, लोगों को चाहिए कि वो कसरत से सदका खैरात दें और अपनी ममलूकात में से हर चीज से सदका निकालें, रुपए में से रुपया, गल्ले में से गल्ला, कपड़े में से कपड़ा, शायद अल्लाह इन सदकात की बरकत से उस बला को रोक दें। कहता लेकिन देवबंद के शेखजादों ने सुना तो उन्होंने इस पर तवज्जो देने की बजाय इस्तेज़ा का अंदाज इख्तियार किया और कहने लगे ऐसा मालूम होता है कि मदरसे में चंदे की कमी हो गई है, कि ये झूठ है, ऐसा नहीं होगा, चंदे की कमी होगी, ये डरा रहे हैं कि सदका करो, जिसे पूरा करने के लिए मौलवी साहब ये ऐलान कर रहे हैं। हजरत को यह जुमला पहुंचा तो जोश में आकर फरमाया अच्छा तो अब बाबा आकर रहेगी, कितनी पहुंच है रब के साथ। हम कहें दाता साहब करवा लेते, कहते नहीं नहीं कुछ भी नहीं होता, और अपनों पे फिक्र करने कहते हमने हम हो के रहेगा, अब बाबा आके रहेगी, अब क्योंकि मेरा ही मजाक उड़ाया, अब बाबा आके रहेगी, जैसे कुनिया सारी तकदीर के हाथ में पकड़ी हुई, अब बाबा आके रहेगी। और एक एक घर से कई कई जनाजे उठेंगे,
कहते हैं कि किसी को मरने का कोई पता नहीं, इसे कहां से आ गया था कि एक एक घर से कई कई जनाजे उठेंगे। तो फिर क्या हुआ, हाजरीन में से किसी ने कहा हजरत आप भी तो यही मुकीम हैं, तो कहा हां याकूब और उसकी औलाद भी इसी वबा में मर जाएगी। ये भी कह दिया, कितनी गैब की खबर है और मौत की, जो कहते हैं कि अल्लाह के साथ खास है। चुनांचे वो शदीद वबा आई और हजरत मौलाना की वफात भी इसी वबा के दौरान हुई। अब हर घर से जनाजे उठने लगे, शुरू हो गए, और हजरत मौलाना की वफात भी इसी वबा के दौरान हो गई। और यह मशहूर हो गया कि अल्लाह ताला ने हजरत की कब्र की मट्टी को इस वबा के मरीजों के लिए सामान्य शफा बना दिया। क्या वही आई थी या बुखारी में लिखा हुआ था कि इसकी कब्र की मट्टी में बीमारों के लिए इलाज है, यह हजरत का फैज साबित हो गया। अब फिर क्या हुआ, जिस घर में कोई हैजे वाला होता था, मौलाना की कब्र से कुछ मट्टी उठाकर ले जाता था, उसके इस्तेमाल की बरकत से मरीज को शिफा अल्लाह ताला फरमा देता। देख लो, किताब उनकी है, मजहब हमारा है, फखर के लिए लिखा। दाता के फैसले झगड़ने वालों, मौलवी याकूब को बड़ा है, उसकी कब्र की मट्टी लेते वक्त क्यों नहीं रब याद आया, क्यों नहीं गैरुल्लाह का नाम सामने आया। अल्लाह की ये कुदरत है कि मुनकिरों के घरों से हक को जहर कर देता है। जितने एतराजात थे उनके, इन दोनों जो मैंने शीशा दिखाया उनको, हर चीज इसमें आ गई है। मेरा मजमून खत्म नहीं हुआ, अभी आधा भी बयान नहीं हुआ, लेकिन मैं अब चाहता हूं कि अपने शुयूख का बरकत के लिए हम खिताब करवाएं, और ये हुकूक ए तौहीद वाला मजमून अभी सारा बाकी है। हम चाहते हैं कि मजारात को खराफात से पाक किया जाए, और जमीन अल्लाह की है तो अल्लाह का निजाम इस पर जारी किया जाए। और जमीन अल्लाह की का मतलब यह नहीं कि कुछ लोगों को आता है कि फिर रसूल अल्लाह की नहीं, बुखारी शरीफ में है, मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने कहा था यहूदियों को, वालमु अन्नम अल-अर्दु लिल्लाहि वल रसूल, जमीन रब की भी है, जमीन मेरी भी है, बुखारी शरीफ में। इस वास्ते सरकार के दीन को गालिब करने के लिए और नबी अलैहिस्सलाम के हुक्म को हर तरफ नाफिज करने के लिए, नाम निहाद रोशन ख्याली के खात्मे के लिए, रस्म और रवाज के खिलाफ जिहाद के लिए, और फैशन के मुकाबले में सुन्नत का झंडा लहराने के लिए इदारा सिरात मुस्तकीम ने मैदान अमल में आना पसंद कर लिया है। और इंशाल्लाह ये कदम आगे बढ़ते चले जाएंगे। आप तशरीफ रखे, मैं दावत खिताब दे रहा हूं, सिर्फ दो तीन जुमले। हमारे आलमी मुबल्लिग इस्लाम ख्वाजा ख्वाजगान पीर तरीकत हजरत पीर सैयद अजमत अली शाह साहब कैलानी बुखारी जीद मजदू तशरीफ लाते हैं, खिताब फरमाते हैं, तमाम हजरात तशरीफ रखें। सामीन कराम, हजरत कायदे मोहतरम का हुक्म है कि जो जहां पे खड़ा है वो वहीं पे बैठ जाए, जो जहां पे खड़ा हुआ है वो वहीं पे बैठ जाए, तमामी अहबाब बैठ जाए। सामीन कराम, आज का ये अजीम इज्तिमा, मैं दिली मुबारकबाद पेश करता हूं मुफक्कर इस्लाम सरबरा अदारा सिरात मुस्तकीम और उनके अराकीन को कि अल्लाह ताला ने हमको एक ऐसी शख्सियत अता फरमाई जो अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत व जमात की तर्जमान है। और एक मैं गुजारिश करके इजाजत चाहूंगा, जिस तरह डॉक्टर साहब ने फरमाया है कि अपने अपने इलाका में पहले की निस्बत ज्यादा अदारा सिराते मुस्तकीम के प्रोग्राम होने चाहिए, और सबसे पहले इंशाअल्लाह ताला मैं ये दावा देता हूं कि सबसे पहले डॉक्टर साहब तशरीफ लाएं, और अफसाबाद में हम इंशाअल्लाह फकीदुल मिसाल इनका अदारा सिराते मुस्तकीम का प्रोग्राम बनाएंगे। दुआ है अल्लाह ताला नाराए तकबीर फरमाए, नाराए रिसालत, नाराए रिसालत, नाराए रिसालत। तो आप मेरी एक बात पर ताईद फरमाएं, आप जहां कहीं भी हों, एक ही ज़हन रखना है कि हम अहले सुन्नत हैं और अहले सुन्नत रहेंगे इंशाअल्लाह। कोई ताकत सुन्नियत की राह से हमें जुदा नहीं कर सकती।
जब तक जिंदगी है हम रसूल अल्लाह के गुलाम रहेंगे और अपने मजहब के मानने वाले रहेंगे। व मा अलैना इल्ला अल बलागुल मुबीन। अभी सलाम पढ़ा जाएगा, तमाम अहबाब बादब खड़े हो जाएं और उसके बाद सैयद नबीदुल हसन शाह साहिब दामत बरकातुहुल आलिया दुआ फरमाएंगे। सलाम के चंद अशआर अदबन का। खो सलाम शमाए बज़्मे हिदायत पेला, खो सलाम शमाए बज़्मे सलाम, जिस सुहानी घड़ी चमका तैबा का चाँद, जी सुहानी घड़ी चमका तैबा का चाँद, जी सुहानी घड़ी बाका चाँद, उस दिन अफरोज़े सारत पेदा, खो सलाम मुस्तफा जाने रहमत पेला, खो सलाम शमाए बज़्मे हिदा। जनाब हजरत पीर सैयद नबीदुल हसन शाह साहिब हाफिज़हुल्लाह ताला, उनसे अर्ज है कि किबला दुआ। सैयदना मौलाना तमाम अहबाब दुआ के लिए हाथ उठाएं। मौलाना मोहम्मद व बारिक वसल्लम। अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार व अदख़िलना मल अब्रार या अज़ीज़ व या गफ़ार। اللهم انا نعوذ بك من استعاذك من سيدنا نبيك محمد صلى الله عليه وسلم। اللهم انا نسالك ما سالك من سيدنا نبيك محمد صلى الله عليه وسلم। يا حنان يا منان يا ديان يا سبحان, ارحم عبادك يا رحمان, ارحم عبادك يا رحمان, ارحم عبادك يا رحمان। اللهم استر عيوبنا, اللهم اغفر ذنوبنا, اللهم احفظ قلوبنا, اللهم اشرح صدورنا, اللهم يسر امورنا, اللهم حصل مرادنا, اللهم تمم تقصيرنا, اللهم نجنا مما نخاف। يا اله العالمين, جو احباب نیک ارادوں کے ساتھ نیک مقاصد کے ساتھ اس سیمینار کے اندر حاضر ہوئے, مولا ان کی اس حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما, آمین। اور جبھی حاضرین کے لیے اس محفل پاک کے اندر جو حاضری ہے اس کو اخروی نجات کا ذریعہ بنا, آمین। یا الہ العالمین, ڈاکٹر صاحب کے علم و عمل کے اندر برکتیں پیدا فرما, آمین। یا الہ العالمین, ڈاکٹر صاحب کو میرے جد اعلی حضرت حافظ الحدیث رحمہ اللہ کی تعلیمات اور آپ کے مشن کو آگے لے جانے کی توفیق عطا فرما, آمین। یا الہ العالمین, ادارہ صراط مستقیم کے کارکنان کو میرے جد اعلی حضور حضرت حافظ الحدیث رحمہ اللہ کے اخلاص اور للہیت کے سمندر میں سے چند قطرے ہی نہیں عنایت فرما, آمین। یا قاضی الحاجات اکسے حاجات لا, یا دافع البلیات ادفع عنا شر الظالمین والفاسقین, آمین। یا مفتح الابواب افتح علینا باب الرحمت, یا ارحم الراحمین ارحم علینا, یا شافی الامراض اشف امراضنا, یا مسبب الاسباب اسم اسبابنا, یا مجیب الدعوات اجب دعواتنا بحرمت سید الابرار صلی اللہ علی حبیبہ سیدنا محمد والا آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا رب۔ ہر لحظہ ہے مومن کی نئی آن نئی شان, جیسے پیچھے گفتار میں کردار میں اللہ کی ملے, یہ راز کسی کو معلوم نہیں کہ مومن کاری نظر آتا ہے حقیقت میں ہے قرآن۔